أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اے میرے رب، میرا سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ میری اچھی طرح بات سمجھ سکیں. چیپٹر 7 میتھمیٹیکل انڈکشن اینڈ بائنومیل تھیورم ایکسرسائز 7.1 اس کو میں ڈسکس کر رہا ہوں. اچھا، سب سے پہلے میتھمیٹیکل انڈکشن کیا ہے، پرنسپل آف میتھمیٹیکل انڈکشن اس کو ڈیفائن کروں گا. دی پرنسپل آف میتھمیٹیکل انڈکشن از سٹیٹڈ ایز فالوز. ایس ون از ٹرو، ڈیٹ از ایک اسٹیٹمنٹ دی ہوگی، ٹھیک ہے. ایس این، وہ ہم نے کیا کرنا ہے، این اس میں ون پٹ کرنا ہے. ایس این از ٹرو فار این از اکول ٹو ون، ٹھیک ہے. ایس کے، کے کیا ہوگا، کوئی بھی انٹیجر ہوگا، اس اسٹیٹمنٹ کے اندر انٹیجر کے پٹ کریں گے. ایس کے از ٹرو فار اینی پازیٹیو انٹیجر کے، اور یہ ہم نے سپوز کرنا ہے. اس کے بعد ہم نے چیک کرنا ہے اس اسٹیٹمنٹ کو کے پلس ون پٹ کر کے انٹیجر کے کے بعد نیکسٹ انٹیجر کے پلس ون ہے، اگر اس پہ وہ اسٹیٹمنٹ ٹرو ہو جاتی ہے تو یہ جو پرنسپل آف میتھمیٹیکل انڈکشن ہے یہ پروو ہو جائے گا. دین ایس این از ٹرو فار آل پازیٹیو انٹیجرز. اس کا پروسیجر کیا ہے، میں نے آپ کو ساتھ ویسے بتا تو دیا ہے. کنڈیشن ون کے سبسٹیٹیوٹنگ این از اکول ٹو ون شوز دی اسٹیٹمنٹ از ٹرو فار این از اکول ٹو ون. اگر این کی ویلیو گیون نہیں ہے تو ہم نے این کی جگہ پہ ون پٹ کرنا ہے. اگر این کی ویلیو کوئی اس نے کوشچن میں گیون ہوگی تو ہم نے وہی پٹ کرنی ہوگی اور چیک کرنا ہوگا کہ کیا اسٹیٹمنٹ ٹرو ہے یا نہیں ہے. کنڈیشن ٹو کے اسیومنگ دیٹ اسٹیٹمنٹ از ٹرو فار، ایزیوم کرنا ہے، سپوز کرنا ہے، لیٹ کرنا ہے کہ اسٹیٹمنٹ ٹرو ہے فار پازیٹیو انٹیجر کے. کنڈیشن تھری کیا ہے، دین شو ڈیٹ اٹ از ٹرو فار نیکسٹ ہائر انٹیجر کے. کے بعد کیا ہوگا، انٹیجر کے پلس ون ہوگا، اس کے لیے ہم نے چیک کرنا ہوگا کہ اسٹیٹمنٹ ٹرو ہے یا نہیں ہے. اچھا، آپ کوشچن نمبر ون ہے، اسٹیبلش دی فارمولاز گیون بلو بائی میتھمیٹیکل انڈکشن. اچھا، پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ میں کافی سارے کوشچن یہی والے ہیں، ٹھیک ہے، اور کے پی کے میں بھی وہی والے ہیں. کچھ کوشچن کے پی کے میں ڈفرینٹ، کچھ پنجاب میں ڈفرینٹ ہیں. تو ایک کوشچن ہے 2 + 4 + 6 + سو آن اپ ٹو پلس 2n از اکول ٹو n انٹو n پلس 1. اچھا، یہ ہم نے دیکھا کہ اگر 2 میں 2 ایڈ کریں گے، 4 4 میں 2 ایڈ کریں گے 6، تو یہ آپ کے پاس ارتھمیٹک پروگریشن ہے جس کا سم ہم نے پروو کرنا ہے n انٹو n پلس 1 بائی میتھمیٹیکل انڈکشن. کنڈیشن 1، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ n کی جگہ 1 پٹ کرنا ہے اور وہاں پہ پٹ کرنا ہے جہاں پہ n ہے. یہ سو آن ہے، بہت سارے نمبرز ہیں، یہاں پہ تو این ہے ہی نہیں کہ ان کو پٹ کریں، تو یہ لکھنے بھی نہیں ہیں. این کے ون یہاں پہ اور یہاں پہ پٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. اچھا، ویسے ایک اور چیز بتا دوں، این از اکول ٹو ون ہے فرسٹ ٹرم. این از اکول ٹو کا ٹو اگر ہم لکھیں گے تو این کی جگہ پہ اگر ہم ٹو پٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ ٹو ٹو اور یہ ٹو، ٹو پلس ون کتنا ہے گا، تھری، تھری ٹو دا سکس. تو دو ٹرمس کا سم ہم نے دیکھنا ہے، پہلی اور دوسری ٹرم 2 + 4 کتنا آئے گا، 6 آئے گا، ٹھیک ہے. دو ٹرم کا سم 6 آ جائے گا. اب ہم آگے اس کو لے کے چلتے ہیں. تھوڑا سا میں نے آپ کو بریف اس کے بارے میں بتا رہی، لوگ اس کے بارے میں آپ کو نہیں بتائیں گے. اچھا، اب آپ نے کیا کرنا ہے، لیفٹ سائڈ رائٹ سائڈ کی ایکول آ گیا اسٹیٹمنٹ 1 جو ہے نا، یہ کنڈیشن 1 ٹرو ہو گئی ہے. کنڈیشن 2 ہم نے سپوز کرنی ہوتی ہے کہ اٹ از ٹرو، سپوز یا لیٹ اس سپوز دیٹ اٹ از ٹرو فار این از اکول ٹو کے، اور کے کیا آپ کا انٹیجر ہے، این انٹیجر ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ساری ٹرمز ہم نے لکھنی ہے، ٹھیک ہے. جب این از اکول ٹو ون لکھیں گے تو صرف فرسٹ ٹرم کا سم ہم نے لکھنا ہے کہ وہ کیا آتا ہے. تو صرف جہاں پہ این ہے وہاں پہ این کی ویلیو پٹ کرنی ہے. میں آپ کو ان شارٹ بتا دیتا ہوں. اب یہ 2 + 4 + 6 + 1 پلس 2n تھا، تو آپ نے 2n کی جگہ پہ این کی جگہ پہ کیا لکھنا ہے، کے. یہاں پہ این کی جگہ پہ کے لکھ دیا، این کی جگہ پہ کے لکھ دیا پلس 1. اب اس کو ایکویشن نمبر 1 کا نام دے دیتے ہیں. اب آپ نے کیا کرنا ہے، کنڈیشن 3 جو ہے وہ این کی جگہ پہ کے پلس 1 پٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. یہ آپ کا کوشچن تھا 2 + 4 + 6، یہ میں نے این کے ابھی کے لکھا ہوا تھا، ٹھیک ہے. ابھی یہ جو کوشچن 1 آئی تھی، تو خیر اب اس کو اگر این بھی سمجھیں، این کے ابھی کے پلس 1 لکھیں گے، ٹھیک ہے. اچھا، ایک اور چیز، این از اکول ٹو کے کا مطلب ہے کے ٹرمس کا سم. یہ آپ کو اس کے ٹرمز ہیں، اس کا سم یہ ہے، ٹھیک ہے. اگر ہم این کے ابھی کے پلس 1 لکھیں گے تو کے پلس 1 ٹرمز ہوں گی، ٹھیک ہے. تو 2 + 4 + 6 + 2k یہ آپ کے پاس کے ٹرمز کا سم تھا، یہ پلس ہے نا بیچ میں. اب ہمیں کے پلس 1 ٹرمز فائنڈ کرنی، تو ایک ٹرم ہمیں اور لکھنی پڑے گی، ٹھیک ہے. تو ہم این کے ابھی کے پلس 1 لکھیں گے.
इसको अगर आप n समझते हैं तो 2k प्लस 2 तो आपने लिखना ही है, k की यहाँ पे k प्लस 1 लिखेंगे तो आपको ऐसे आ जाएगा 2 इंटू के प्लस 1। अब यहाँ पे k प्लस 1 लिखना है k की जगह पे, ठीक है, या n की यहाँ पे k प्लस 1, इसको n अब अगर समझे n की यहाँ पे k प्लस 1, यहाँ पे भी k प्लस 1 लिखना है और प्लस 1 आगे मौजूद है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हमारे पास क्या इक्वेशन बनेगी, k प्लस 1 तो एज इट इज आएगा, ये 1 और 1 ऐड होकर 2 और साथ k ऐड हो रहा है, k प्लस 2 आपके पास ये आना चाहिए n की अभी k प्लस 1 पुट करने से। अगर इसको सिंपलीफाई थोड़ा सा कर लेते हैं, k को k से मल्टीप्लाई किया k स्केयर, अच्छा अगर मल्टीप्लाई नहीं करेंगे तो हमें मिड टर्म ब्रेक करनी पड़ेगी जब हम इस इक्वेशन 2 को प्रूव करने लगेंगे, लेकिन अगर हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया तो फिर मिड टर्म ब्रेक नहीं करनी पड़ेगी, तो मिड टर्म ब्रेक कुछ बच्चों के लिए मुश्किल होते हैं, इसलिए हम इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, k मल्टीप्लाई k स्केयर, k को 2 से मल्टीप्लाई किया 2k, 1 को k से मल्टीप्लाई किया k, 1 को 2 से मल्टीप्लाई किया 2। अब आपके पास ये इक्वेशन 1 जो थी उसमें हमने देखना है कि इक्वेशन 1 में और इक्वेशन 2 में क्या चीज़ एक्स्ट्रा है। इक्वेशन 1 अगर हम देखते हैं तो 2 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 1 प्लस 2k है, और अगर हम इक्वेशन 2 देखते हैं तो ये आपके पास 2 इंटू के प्लस 1 एक एक्स्ट्रा टर्म है, ठीक है, ये हम इक्वेशन 1 में ऐड कर देंगे, एडिंग 2 टाइम्स के प्लस 1 ऑन बोथ साइड, ठीक है, ये इक्वेशन 1 आपके पास थी, इसमें हम पुट कर एक टर्म ऐड करते हैं एक्स्ट्रा, 2 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 1 प्लस 2k तो आपके पास एज इट इज आएगा, ये आपने एक्स्ट्रा वाली टर्म थी, ये तो k टर्म्स का सम था ना, ये k प्लस 1 टर्म्स का सम हमें बनाना है, तो k टर्म्स तो हमारे पास इक्वेशन 1 में पहले से थी, तो एक टर्म हमने और ऐड करनी है 2 टाइम्स k प्लस 1 इक्वेशन 1 के दोनों साइड पे, एक तरफ तो ऐड कर दी k इंटू के प्लस 1 लिखा और 2 टाइम्स k प्लस 1 आपने राइट साइड पे भी ऐड कर दी इक्वेशन 1 के। अब हम देखते हैं कि जो लेफ्ट हैंड साइड है ये तो इक्वेशन 2 बन चुकी है, अब हमने इनको सॉल्व करके राइट हैंड साइड को सिर्फ सॉल्व करना होगा, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व नहीं करना होगा, सॉल्व करके देखेंगे कि इक्वेशन नंबर 2 बन रही है या नहीं बन रही है। अच्छा अब हम क्या करते हैं, k को k से मल्टीप्लाई किया k स्क्वायर, k को 1 से मल्टीप्लाई किया k, 2 को k से मल्टीप्लाई किया 2k और 2 1 जर 2, तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं ये इक्वेशन नंबर 2 बन चुकी है, सिर्फ k स्क्वायर ये देखें, 2k प्लस k लिखें या k प्लस 2k लिखें और एक ही बात है प्लस 2k, तो इक्वेशन नंबर 2 बन चुकी है, कंडीशन 3 ट्रू होगी, तो ये क्वेश्चन प्रूव हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ आते हैं, सारे क्वेश्चन एक जैसे ही हैं, तो ये क्वेश्चन आपके पास आगे से वैल्यूज चेंज होगा, 1 प्लस 5 प्लस 1 1 प्लस 5 प्लस 9 प्लस 1 प्लस 4 एन माइनस 3 इज इक्वल टू एन इंटू 2 एन माइनस 1। आपने कंडीशन 1 में सबसे पहले रीराइट किया क्वेश्चन को, कंडीशन 1 के अंदर एन के यहाँ पे 1 पुट करते हैं सिर्फ जहाँ पे एन है, ठीक है, बाकी टर्म्स नहीं लिखनी, मैंने आपको जैसे लास्ट टाइम बता दिया था कि एन के यहाँ पे 1 लिखेंगे तो फर्स्ट टर्म का सम, एन की यहाँ पे 2 लिखेंगे तो 2 टर्म्स का सम, एन के यहाँ पे 3 लिखेंगे, आप कुछ भी पुट करके देख सकते हैं, लेकिन एन इज इक्वल टू 1 पुट करना बेहतर है क्योंकि फर्स्ट टर्म का सम आसानी से चेक हो जाएगा, तो जहाँ पे एन है वहाँ पे एन की जगह पे 1 पुट कर लें, 4 इंटू 1 माइनस 3 आपने लिख दिया, 1 एन के यहाँ पे लिखा 2 इंटू 1 2 हो जाएगा माइनस 1, ठीक है, 4 वन जर 4 4 माइनस 3 कितना आ जाएगा 1, 2 माइनस 1 1 होता है, 1 को 1 से मल्टीप्लाई किया 1, लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड की इक्वल आ गई, केस 1 या कंडीशन 1 ट्रू हो गया। अब कंडीशन 2 को चेक करना है और ये सपोज करना था, लेट अस सपोज दैट स्टेटमेंट जो है ट्रू एन इज इक्वल टू के लिए, तो हम क्या करते हैं 1 प्लस 5 प्लस 9 प्लस सो ऑन ये लिख दिया, अब आपने प्लस एन के अभी यहाँ पे लिखना है के, 4k माइनस 3 एन के अभी k लिखा 2k आपके पास आएगा एन के अभी k लिखने से माइनस 1, ठीक है, ये क्वेश्चन 1 बन गई। अब हमने n इज इक्वल टू k का मतलब क्या है, k टर्म्स का सम, अब हमें n की अभी k प्लस 1 लिखना है तो हमें k प्लस 1 टर्म्स का सम लिखना होगा, k टर्म्स का सम तो हमने पहले से लिखा हुआ है, ठीक है, वी वॉन्ट टू प्रूव डैट इट इज प्रूफ फॉर एन इज इक्वल टू के प्लस वन और एन के इंटीजर है, वी हैव टू प्रूव, हमें क्या प्रूव करना पड़ेगा, के टर्म्स का सम, तो ये आपने पहले से लिख दिया, अब के प्लस वन टर्म्स का सम हमने लिखना है तो के टर्म्स तो लिख दें, अब हमें एक टर्म और लिखनी है, तो क्या करेंगे, इसको अगर हम एन समझें, ठीक है, क्वेश्चन था उसमें एन था तो हमने एन की जगह के लिखा हुआ था, तो अगर आप एन के के प्लस वन लिखते हैं तो 4 तो लिखा, एन के अभी के प्लस 1 लिख दिया माइनस 3, ठीक है, यहाँ पे आपने के प्लस 1 लिखना है क्योंकि अब के प्लस 1 टर्म्स का सम चाहिए, तो पहले यहाँ पे के लिखा हुआ था, तो एन के अभी के लिखा था उसका मतलब है के टर्म्स का सम, अब हमें
के टर्म का सम नहीं चाहिए, के प्लस वन टर्म्स का चाहिए सम, तो यहाँ पे के की जगह पे के प्लस वन लिखना पड़ेगा, या एन अगर इसको कहते हैं क्वेश्चन में एन था, एन के अभी के प्लस वन लिख दिया, यहाँ पे टू लिखा और एन इसको समझे ना, एन के अभी के प्लस वन माइनस वन। अब इसको सॉल्व करके देखते हैं कि अब आपके पास क्या चीज़ बनेगी, के प्लस वन वाली टर्म जो कि हमने इक्वेशन वन के दोनों साइड्स पे ऐड करनी होगी, और राइट हैंड साइड हम देखेंगे कि वो क्या बननी चाहिए। वन प्लस फाइव प्लस नाइन प्लस वन, फोर के माइनस वन तो लिखेंगे, फोर को के से मल्टीप्लाई किया, फोर के फोर को वन से मल्टीप्लाई किया फोर, और ये माइनस थ्री एज इट इज लिख दिया। के प्लस वन एज इट इज, टू को के से मल्टीप्लाई किया टू के, टू को वन से मल्टीप्लाई किया टू, प्लस टू और माइनस वन। अब आप इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, वन प्लस फाइव प्लस नाइन प्लस वन प्लस फोर के माइनस थ्री प्लस फोर के जो एज इट इज आ गया, फोर माइनस थ्री कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, इज इक्वल टू के प्लस वन आपने लिख दिया टू के, टू माइनस वन कितना हो जाएगा प्लस वन आपके पास आ जाएगा, ठीक है। अब आपके पास राइट हैंड साइड ये बननी चाहिए, और एक्स्ट्रा टर्म जो है वो फोर के प्लस वन है, जो कि हमने इक्वेशन वन आपके सामने ये लिखी हुई है हाईलाइटेड में, इक्वेशन वन की अंदर दोनों साइड पे एक्स्ट्रा टर्म क्या आ रही है, फोर के प्लस वन हमने ऐड करनी होगी, ठीक है। सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं, सिर्फ वैल्यूज का फर्क है। अच्छा नेक्स्ट, अब अभी आपके सामने डिस्प्ले होता है, फिर मैं आगे सॉल्व करता हूँ ये, तो इसको थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। के को टू के से मल्टीप्लाई किया टू के स्केयर, के को वन से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, ये के आ जाएगा, वन को टू के से मल्टीप्लाई किया टू के आ गया, के प्लस टू के लिखें या टू के प्लस के लिखें एक ही बात है, वन को वन से मल्टीप्लाई किया वन। फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, टू के स्केयर टू के प्लस के कितना हो जाएगा थ्री के प्लस वन। अगर हमने इनको मल्टीप्लाई ना किया होता तो आखिर में हमें मिड टर्म ब्रेक करनी पड़ती, जो कि मुश्किल काम है, पहले भी क्वेश्चन में बता चुका हूँ। अभी क्वेश्चन वन में एक्स्ट्रा टर्म क्या नज़र आ रही है, फोर के प्लस वन, जो कि इक्वेशन नंबर टू में तो है लेकिन इक्वेशन वन में नहीं है, तो इक्वेशन वन के अंदर हमने ऐड करनी है एक्स्ट्रा वाली टर्म, ये वन प्लस फाइव प्लस नाइन प्लस वन फोर के माइनस थ्री, इसमें फोर के प्लस वन एक्स्ट्रा वाली टर्म ऐड कर दी, के इंटू टू के माइनस वन तो आपने लिखना ही था, आप राइट हैंड साइड में भी फोर के प्लस वन ऐड कर दिया, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी, अब राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे। के को टू के से मल्टीप्लाई किया टू के स्केयर, के को वन से मल्टीप्लाई किया के, अब प्लस इंटू माइनस माइनस, फोर के प्लस वन एज इट इज आ जाएगा, क्योंकि ब्रैकेट पर प्लस का साइन है तो कुछ वैल्यू में फ़र्क नहीं आएगा, टू के स्केयर आपके पास आ गया एज इट इज़, माइनस के प्लस फोर के कितना हो जाएगा प्लस थ्री के प्लस वन, तो ये के थ्री प्रूव हो गया, सेटिस्फाई हो गया, एग्जिस्ट सेटिस्फाई ट्रू, ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव में आ सकता है, इसलिए मैं सारे वर्ड्स बता रहा हूँ, तो ये प्रूव हो गया हमारा क्वेश्चन। अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो आपके सामने भी डिस्प्ले होगा, थ्री प्लस सिक्स प्लस नाइन प्लस वन प्लस थ्री एन, पहले ये टू फोर सिक्स था, अब थ्री सिक्स नाइन आ गया, ठीक है, तो सिर्फ वैल्यूज का फर्क आ रहा है, थ्री एन इन टू एन प्लस वन ओवर टू इक्वल हमने प्रूव करना है, तो पहले आपने क्या करना है, रीराइट के क्वेश्चन के अब एन के यहाँ पे वन लिखेंगे, सिर्फ जहाँ पे एन है वहाँ पे थ्री इंटू वन लिखना है हमने, ठीक है, थ्री इंटू वन लिख दिया, थ्री इंटू वन वन प्लस वन ओवर टू, ठीक है, एन के पे वन लिख दिया। अब इसको सॉल्व करते हैं, थ्री वन जर थ्री होते हैं, ठीक है, वन प्लस वन टू, टू ओवर टू आपस में कट जाएंगे, और थ्री वन जर थ्री राइट साइड पे आपके पास टू और टू कट हो गए, थ्री बच जाएगा, और थ्री वन जर थ्री लेफ्ट साइड पे आ जाएगा, दोनों साइड बराबर होगी, कंडीशन वन या केस वन ट्रू हो गया, सेटिस्फाई हो गया, एग्जिस्ट हो गया, कुछ भी लफ्ज लिख सकते हैं। कंडीशन टू वो आपने सिर्फ सपोज करनी होती है आपके सामने, लेट अस सपोज दैट इट इज ट्रू फॉर एन इज इक्वल टू के, और के क्या आपके पास एन इंटीजर होता है, थ्री प्लस सिक्स प्लस नाइन प्लस वन थ्री एन था, एन के अभी आपने के लिखना था, यहाँ पे भी एन के अभी के लिखना था, इधर भी, तो थ्री एन इंटू एन प्लस वन ओवर टू बन जाएगा थ्री के प्लस के इंटू के प्लस वन ओवर टू। इसको इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देते हैं। अब आपने कंडीशन थ्री में एन के अभी के प्लस वन पुट करना है, एन इज इक्वल टू के से मुराद है के टर्म्स का सम, एन इज इक्वल टू के प्लस वन से मुराद है के प्लस वन टर्म्स का सम, तो ये के टर्म्स का सम तो आपने लिख दिया, के टर्म्स लिख दी, अब हमने एक्स्ट्रा टर्म लिखनी है, तो एन के अभी के लिखना होगा, ठीक है। आपके पास ये क्वेश्चन है, थ्री प्लस सिक्स प्लस नाइन प्लस वन थ्री एन, इसको समझें, एन के अभी के प्लस वन लिखेंगे तो थ्री इंटू के प्लस वन लिखा जाएगा। अब आपने ये थ्री एन है, एन के अभी के प्लस वन लिखना है, तो थ्री तो आपको एज इट इज आएगा, एन था एन के अभी के प्लस वन लिख दिया, यहाँ पे ये भी एन था, एन के अभी के प्लस वन लिख दिया, और आगे प्लस वन तो मौजूद है ओवर टू, ठीक है। अब इसको सॉल्व करके देखते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड तो सॉल्व करने की जरूरत नहीं, राइट हैंड साइड को जरा फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, थ्री इंटू के प्लस वन
वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, साथ के ऐड हो रहा है, के प्लस टू ओवर टू, एक क्वेश्चन नंबर टू बन गया। अभी क्वेश्चन नंबर वन जो थी, थ्री प्लस सिक्स प्लस नाइन प्लस वन प्लस थ्री के इज इक्वल टू थ्री के इंटू के प्लस वन ओवर टू था, एक्स्ट्रा टाइम आपके साथ नज़र आ रही है थ्री टाइम्स के प्लस वन, जो कि हमने दोनों साइड पे ऐड करनी क्वेश्चन वन के, ये थ्री प्लस सिक्स प्लस नाइन प्लस वन थ्री के था, उसके अंदर थ्री इंटू के प्लस वन आपने लेफ्ट साइड पे ऐड कर दिया, थ्री के इंटू के प्लस वन ओवर टू तो लिखना ही था, राइट हैंड साइड पे भी थ्री इंटू के प्लस वन आपने लिख दिया। अब इसको सॉल्व करके हमने देखना है कि क्वेश्चन नंबर टू बनेगी या नहीं बनेगी। अच्छा, यहाँ पे के प्लस वन कॉमन आ रहा है, ठीक है, थ्री और थ्री भी कॉमन आ रहा है, थ्री भी कॉमन ले लिया और के प्लस वन भी कॉमन ले लिया, आपने थ्री कॉमन ले लिया और के प्लस वन कॉमन लिया तो क्या बच जाएगा, के ऊपर बच जाएगा और नीचे टू बच जाएगा, और ये तो पूरी वैल्यू आपने कॉमन ले ली तो वन सिर्फ आ जाएगा। अब इसका एलसीएम लेते हैं, टू एलसीएम आ रहा है, टू को वन से मल्टीप्लाई किया टू, और एलसीएम वाला डिवाइड हो गया और ये के यहाँ पे बच गया और बीच में प्लस का साइन है, थ्री इंटू के प्लस वन। अच्छा, अब ये क्वेश्चन प्रूव हो चुका है, ये मल्टीप्लाई हो रही है ना, तो थ्री इंटू के प्लस वन इंटू के प्लस टू ओवर टू, ये क्वेश्चन नंबर टू बन गई। अच्छा, अब आपने केस थ्री बी सेटिस्फाई हुआ तो क्वेश्चन हमारा प्रूव हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है, थ्री प्लस सेवन प्लस इलेवन से वैल्यूज चेंज हो रही हैं, फोर एन माइनस वन इज इक्वल टू एन इंटू टू एन प्लस वन। तो अब आपने क्या करना है, कंडीशन वन के अंदर एन के पे वन लिखना है और जहाँ पे एन वन है, फोर इंटू वन माइनस वन आपने लिख दिया, एन के पे वन लिखा, टू इंटू वन प्लस वन ये लिख दिया एन के पे वन। अब इसको सॉल्व करते हैं, फोर वन इधर फोर माइनस वन, वन तो लिखने की जरूरत नहीं, टू वन इधर टू प्लस वन, ठीक है, क्योंकि वन को किसी वैल्यू से मल्टीप्लाई करें वही आंसर आता है, टू प्लस वन कितना आ जाएगा थ्री, फोर माइनस वन थ्री आ जाएगा, लेफ्ट साइड राइट साइड की इक्वल आ गई, कंडीशन वन ट्रू होगी। कंडीशन टू, लेट अस सपोज दैट स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है, एन इज इक्वल टू के और एन आपका क्या है इंटीजर है, बिलोंगिंग टू एन है, एन इंटीजर है, थ्री प्लस सिक्स प्लस नाइन सॉरी इलेवन प्लस वन फोर के माइनस वन, आपने एन के पे के लिखना होता है ना, यहाँ पे के लिख दिया, फोर एन माइनस वन था तो फोर के माइनस वन बन गया, एन के पे के लिखा टू एन, एन के पे के लिख दिया टू के बन गया प्लस वन, ये क्वेश्चन वन आ गई। अब आपने क्या करना है, कंडीशन टू जो है तो सपोज करनी होती है, कंडीशन थ्री हमने असल चीज़ होती है, ये मैं बताऊँ कि कंडीशन वन तो आसानी से प्रूव हो जाएगी एन के पे वन पुट करने से, और कंडीशन टू सिर्फ सपोज करनी होती है, कंडीशन थ्री असल जो चीज़ होती है उसको प्रूव करना होता है। एन इज इक्वल टू के से मरा था के टर्म्स का सम, ठीक है, जो कि इसकी इक्वल था। अब हमने के प्लस वन लिखना है एन के अभी, तो के प्लस वन टर्म्स लिखनी होगी, के टर्म्स तो ये थी, ये पहले से लिख दी, अब एन के अभी के लिखना है आपके पास, अब क्वेश्चन पूरा नज़र आ गया, ठीक है, पहले मैंने एन के अभी के लिख के आपको दिखा रहा था, आपको एन नज़र आ रहा है, फोर एन के अभी क्या लिखना है के प्लस वन, ठीक है, आगे क्या आ गया माइनस वन, यहाँ पे एन था, एन के अभी क्या लिखा के प्लस वन, ये टू एन था, टू तो लिखा, एन के अभी के प्लस वन आ गया और आगे प्लस वन आ गया। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, ये आपके पास रीराइट हुआ हुआ आ गया है, इसको थोड़ा सा फर्दर सिंप्लीफाई करना था, फोर को के से मल्टीप्लाई किया फोर के, फोर को वन से मल्टीप्लाई किया फोर प्लस के साथ और माइनस वन एज इट इज, के प्लस वन आपने एज इट इज लिखा, टू को के से मल्टीप्लाई किया टू के, टू को प्लस वन से मल्टीप्लाई किया प्लस टू और प्लस वन एज इट इज। अब इसको नेक्स्ट स्लाइड के अंदर रीराइट किया हुआ है, ठीक है, आपके सामने भी डिस्प्ले हो जाता है और फिर फर्दर उसको सॉल्व कर लेते हैं। अच्छा, ये दो तीन स्टेप इकट्ठे आ गए, अच्छा ये रीराइट हुआ हुआ था, फोर के एज इट इज, फोर माइनस वन कितना आएगा थ्री, ये तो वही वैल्यूज थी जिसको बताने की जरूरत नहीं, के प्लस वन टू के, टू प्लस वन कितना आ जाएगा थ्री। अब ये एक्स्ट्रा टर्म है फोर के प्लस थ्री, ये आपने ऐड करनी है, ठीक है, और ये सम आना चाहिए, लेकिन इसको अगर मल्टीप्लाई करें तो लास्ट टाइम में वही के मिड टर्म ब्रेक नहीं करनी पड़ेगी, के को टू के से मल्टीप्लाई किया टू के स्केयर, के को थ्री से मल्टीप्लाई किया थ्री के, वन को टू से टू के से मल्टीप्लाई किया टू के और वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो थ्री प्लस इंटू प्लस प्लस। अब इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, टू के स्केयर थ्री के प्लस टू के कितना हो जाएगा फाइव के प्लस थ्री, ये क्वेश्चन नंबर टू बनेगी। फोर के प्लस थ्री एक्स्ट्रा टर्म है जो आपने क्वेश्चन नंबर वन में ऐड करनी, क्वेश्चन वन आपके सामने ये लिखी हुई है, ठीक है, एडिंग फोर के प्लस वन ऑन बोथ साइड, तो थ्री प्लस सेवन प्लस इलेवन प्लस वन फोर के माइनस वन, ये क्वेश्चन नंबर वन मैंने दोबारा से रीराइट कर दी और ये इसमें भी लिखी थी, एक्स्ट्रा टर्म फोर के प्लस थ्री आपने इधर ऐड कर दी,
के इंटू टू के प्लस वन तो आपने लिखना ही है, और एक्स्ट्रा टर्म फोर के प्लस थ्री है वो ऐड कर दी राइट साइड पे, इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं होती। के को टू के से मल्टीप्लाई किया टू के स्केयर, के को प्लस वन से मल्टीप्लाई किया प्लस के, प्लस फोर के प्लस थ्री एज इट इज टू के स्केयर, के प्लस फोर के कितना होता है फाइव के, और ये प्लस थ्री। अगर ये देखें यहाँ पे मिड टर्म ब्रेक करके तो ये वैल्यू भी बनानी पड़ेगी, मुश्किल काम है। इससे पहले मल्टीप्लाई कर लिया और ये अब मिड टर्म करने की जरूरत नहीं पड़ी। कंडीशन थ्री प्रूव होगी, इससे पहले क्वेश्चन नहीं बताया था यहाँ पे बता दिया है, तो इसी तरह ये भी क्वेश्चन प्रूव हो गया। आप क्वेश्चन नंबर आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने, वन क्यूब प्लस थ्री क्यूब प्लस फाइव क्यूब प्लस एन क्यूब इज इक्वल टू एन इन टू एन प्लस वन ओवर टू होल स्क्वायर हमने प्रूव करना है। तो आपने सबसे पहले एन क्यूब पे वन पुट करना है, तो ये वन का क्यूब आ गया इज इक्वल टू वन इन टू वन प्लस वन ओवर टू होल का स्क्वायर आ जाएगा। वन एज इट इज लिखा, वन प्लस वन टू ओवर टू, टू और टू ऊपर नीचे कट जाएंगे, वन का क्यूब वन होता है। खैर अभी ये सॉल्व कर लिया, ये ऊपर स्केयर तो आएगा ही, टू और टू कट जाएगा, सिर्फ वन बचेगा, वन का स्केयर वन ही होता है, दोनों साइड बराबर आ गई, कंडीशन वन ट्रू होगी। कंडीशन टू में हमने सपोज करना था एन इज इक्वल टू के, और के क्या आपका इंटीजर है, एन के बिलोंगिंग टू एन का मतलब है एन आपका इंटीजर है। ये आपके पास वन का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब प्लस फाइव का क्यूब, एन के आपने के लिखा तो के का क्यूब आ जाएगा, एन इंटू एन प्लस वन ओवर टू, एन की जब के लिखा तो के इंटू के प्लस वन ओवर टू होल का स्केयर है, तो वो एज इट इज आएगा। क्वेश्चन नंबर वन बोल देते हैं इसको। अब आपने एन इज इक्वल टू के प्लस वन पुट करना है, तो हमें एक टर्म और लिखनी पड़ेगी के टर्म से। ये पहले से ही वन क्यूब प्लस सी क्यूब प्लस फाइव क्यूब प्लस वन प्लस के क्यूब, तो एन के पे के प्लस वन लिखा। ये अगर स्क्वायर समझेंगे, ये आपका क्वेश्चन है, एन के पे के प्लस वन लिख दिया, ऊपर क्यूब है तो क्यूब आ जाएगा, यहाँ पे के था ठीक है, इसको आप एन समझे, तो एन के पे के प्लस वन आ गया, इस एन के अभी के प्लस वन आ गया, और प्लस वन ओवर टू होल स्केयर। अच्छा अब आप क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी, मैंने आपको बताया था होल का स्केयर है, तो के प्लस वन का भी स्केयर है, के प्लस टू का भी स्केयर है, और टू का स्केयर क्या आएगा फोर। अच्छा ये अब इसको क्या करते हैं आगे, अब सॉल्व किस तरह करेंगे। इक्वेशन वन आपके पास लिखी हुई है, एक्स्ट्रा टर्म क्या आगे के प्लस वन का क्यूब, ये आपने इक्वेशन वन तो यहाँ तक लिखी हुई थी, लेफ्ट हैंड साइड पे के प्लस वन का क्यूब ऐड किया, ये इक्वेशन नंबर वन आपके पास थी ठीक है। ये देखें यहाँ तक इक्वेशन नंबर वन है, के प्लस वन का क्यूब ऐड कर दिया, के इंटू के प्लस वन ओवर टू और स्केयर तो लिखा ही, राइट हैंड साइड पे भी के प्लस वन का क्यूब आपने ऐड कर दिया, अब इसको सिर्फ सॉल्व करना है। अच्छा के प्लस वन का स्केयर और यहाँ पे के प्लस वन का क्यूब है, तो मिनिमम पावर के प्लस वन का स्केयर है वो कॉमन ले सकते हैं ठीक है, कॉमन ले लिया। के का स्केयर तो आपके पास आएगा ही, और टू का स्केयर फोर बच जाएगा, यहाँ पे के प्लस वन का क्यूब था, उसमें से तीन पावर्स में से दो कॉमन ले ली, तो ये के प्लस वन बच जाएगा। आप इसका एलसीएम ले लेते हैं, के प्लस वन को होल स्केयर लिखा, फोर मल्टीप्लाई होगा के साथ, और फोर मल्टीप्लाई होगा वन के साथ भी ठीक है, तो फोर के प्लस फोर आ जाएगा, ये प्लस का साइन है इसलिए इन दोनों वैल्यूज के साइन में चेंजिंग नहीं आएगी, के स्केयर एज इट इज आ गया। अब ये ए स्केयर प्लस बी स्केयर प्लस टू ए बी का फॉर्मूला बन रहा है, फोर किसका स्केयर है टू का, और टू इंटू के इंटू टू इसको लिख सकते हैं, टू ए बी बन जाएगा, तो ए प्लस बी का होल स्केयर, ए आपका के और बी आपका टू है, तो के प्लस टू का होल स्केयर और टू का स्केयर फोर आ गया। अब अगर ये देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू बन गई है, कंडीशन थ्री प्रूव होगी, क्वेश्चन प्रूव हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वन इंटू वन फैक्टोरियल प्लस टू इंटू टू फैक्टोरियल, अब फैक्टोरियल आ गया, पहले एक ही तरह के क्वेश्चन चले थे, अब फैक्टोरियल थोड़ा सा डिफरेंट आ गया, बीच में एक थोड़ा सा क्यूब आया, खैर ये थोड़ा सा डिफरेंट है, पहले पांच क्वेश्चन सेम थे लेकिन मैं सारे क्वेश्चन अपलोड करूंगा। वन इंटू वन फैक्टोरियल एक्सप्लेनेशन मार्क को फैक्टोरियल पढ़ते हैं, टू इंटू टू फैक्टोरियल, थ्री इंटू थ्री फैक्टोरियल, प्लस ये सारा साइन बीच में चल रहा है, एन इंटू एन फैक्टोरियल प्रूव करना है, एन प्लस वन फैक्टोरियल माइनस वन, एन के पे के सेकेंड कंडीशन में पुट करना होता है, फर्स्ट कंडीशन में एन के पे वन पुट करना होता है, तो एन की जगह पे वन पुट करेंगे, वन इंटू वन फैक्टोरियल ठीक है, वन प्लस वन फैक्टोरियल माइनस वन, वन प्लस वन कितना होता है टू, टू का फैक्टोरियल टू होता है माइनस वन, ये वन आ गया। अच्छा कैलकुलेटर से भी चेक हो सकता है, टू लिख के शिफ्ट लिख के एक्सप्लेनेशन मार्क बना होगा ऊपर वाले बटन के ऊपर ठीक है, तो फैक्टोरियल आ जाएगा। वैसे फैक्टोरियल किसी भी नंबर का होता है, टू का फैक्टोरियल है टू मल्टीप्लाई बाय वन, उस नंबर से लेके बैकवर्ड काउंटिंग करके वन तक उन सब नंबर्स को मल्टीप्लाई करके लिखना होता है। अच्छा टू माइनस वन कितना आ जाएगा वन, वन इज इक्वल टू वन आपके पास आ गया। अब आप क्या करेंगे, एन के अभी के लिखेंगे, कंडीशन वन सेटिस्फाई हुई, कंडीशन टू
वन इंटू वन फिक्टोरियल, टू इंटू टू फिक्टोरियल, थ्री इंटू थ्री फिक्टोरियल, फोर इंटू फोर फिक्टोरियल चलता जाएगा, के इंटू के फिक्टोरियल, एन के भी आपने के लिखना है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, के प्लस वन फिक्टोरियल माइनस वन आपके पास बन जाएगा क्वेश्चन नंबर वन, के क्वेश्चन नंबर वन आपके पास हाईलाइटेड आ गई। अब हमने के प्लस वन लिखना तो हमें एक टर्म और लिखनी पड़ेगी, ये तो सारी के टर्म्स हैं, यहाँ तक आपने टर्म्स लिख दी। अब आपने एन के अभी के प्लस वन लिखना है, इसको आप एन समझें, एन के अभी के प्लस वन, क्योंकि क्वेश्चन में एन था, हमने एन के अभी के लिखा था, ठीक है। तो इसको अगर आप एन समझे तो एन के अभी के प्लस वन, इस एन के अभी भी के प्लस वन फिक्टोरियल यहाँ पे आ जाएगा, ये आपके पास एन था, एन के अभी के प्लस वन लिखा, आगे प्लस वन और मौजूद है और फिक्टोरियल बाहर आया और माइनस वन। मैंने हर दफा बताया कि लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करने की जरूरत नहीं होती, एक्स्ट्रा टर्म आपको नजर आ रही है, ठीक है, वो आप ऐड करेंगे क्वेश्चन वन के अंदर दोनों साइड पे। वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू, के प्लस टू फिक्टोरियल माइनस वन। अब आपने एक क्वेश्चन वन जो लिखी हुई थी यहाँ तक, अब आपने इसमें एक्स्ट्रा टर्म ऐड करनी है, एक्स्ट्रा टर्म क्या है, के प्लस वन इंटू के प्लस वन फिक्टोरियल, या आपने लेफ्ट हैंड साइड पे भी ऐड कर दिया, राइट साइड पे भी ऐड करना है इक्वेशन वन के, के प्लस वन फिक्टोरियल माइनस वन तो लिखा हुआ है, अब ऐड कर दिया एक्स्ट्रा टर्म के प्लस वन इंटू के प्लस वन फिक्टोरियल, और आपने सिर्फ इस साइड को सॉल्व करना है। अच्छा, के प्लस वन फिक्टोरियल यहाँ पे भी, यहाँ पे भी हम फिक्टोरियल वाले इकट्ठे लिख लेते हैं, के प्लस वन फिक्टोरियल, के प्लस वन इंटू के प्लस वन फिक्टोरियल इकट्ठा करके लिख दिया, माइनस वन को साइड पे कर दिया। अब के प्लस वन फिक्टोरियल यहाँ पे भी के प्लस वन फिक्टोरियल इकट्ठा क्यों लिखा, कॉमन लेना था, तो ये के प्लस वन फिक्टोरियल कॉमन ले लिया तो वन रह गया, के प्लस वन फिक्टोरियल कॉमन ले लिया ना तो के प्लस वन बच जाएगा और माइनस वन आपके पास एज इट इज। के प्लस वन फिक्टोरियल और के आपने पहले लिख दिया, वन प्लस वन टू होता है, ठीक है, अरेंज करके लिखा माइनस वन। अच्छा, किसी भी फिक्टोरियल को उसके अगर नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करें तो नेक्स्ट नंबर का फिक्टोरियल बन जाता है और छोटा नंबर रिमूव हो जाता है, ठीक है। कंजेक्टिव नंबर्स होने चाहिए, एक शर्त यह है, के प्लस वन का नेक्स्ट नंबर क्या होगा, के प्लस टू होगा, तो छोटा वाला नंबर के प्लस वन है वो रिमूव हो जाएगा और के प्लस टू के साथ फिक्टोरियल लग जाएगा, तो ये आपके पास के प्लस वन फिक्टोरियल इंटू के प्लस टू बन गया, के प्लस टू फिक्टोरियल माइनस वन। यही राइट हैंड साइड थी, कंडीशन थ्री सेटिस्फाई होगी, क्वेश्चन प्रूव हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने अभी डिस्प्ले होगा, तो आपके पास क्वेश्चन नंबर सेवन अभी डिस्प्ले हो गया, वन इंटू टू, टू इंटू थ्री प्लस थ्री इंटू फोर प्लस वन प्लस एन इंटू एन प्लस वन इज इक्वल टू एन इंटू एन प्लस वन इंटू एन प्लस टू ओवर थ्री। अब हमने क्या करना है, वही बार बार एन की जगह पे वन पुट करना है जहाँ पे एन है, एन के अभी वन लिखा है यहाँ पे भी, एन के अभी वन प्लस वन आपके पास लिखा हुआ आ जाएगा, एन के वन यहाँ पे भी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, तीन जगह पे एन आ रहा है, वन इंटू वन प्लस वन, वन प्लस टू, ठीक है, वन इंटू वन प्लस वन, वन प्लस टू, और ये नीचे थ्री आ गया। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, वन प्लस वन कितना होगा, टू, टू को वन से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, वन, ये आपने लिखा वन प्लस वन टू होता है, वन प्लस टू थ्री होता है ओवर थ्री। अच्छा, ऊपर नीचे आप ये देखें, थ्री और थ्री कट हो रहा है, वन टू ज़र टू, वन टू ज़र टू, दोनों साइड बराबर आ गई, कंडीशन वन ट्रू। कंडीशन टू आपने सपोज करनी होती है, सपोज करके आपने लिख दी ये एन के अभी आपने सिर्फ के लिखना है, वन इंटू टू प्लस टू इंटू थ्री प्लस थ्री इंटू फोर प्लस के इंटू के प्लस वन आपके पास आ जाएगा, एन के अभी के यहाँ पे लिखने से, यहाँ पे के लिखना है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, तो के इंटू के प्लस वन के प्लस टू ओवर थ्री लिखा हुआ आ जाएगा, इक्वेशन नंबर वन बन गई। अब इक्वेशन नंबर टू हमने बनानी है, एन के अभी के प्लस वन लिखने से, एन इज इक्वल टू के प्लस वन से मुराद है के प्लस वन टर्म्स, तो आपने के टर्म्स तो आपके से लिखी हुई थी, वन इंटू टू प्लस टू इंटू थ्री प्लस थ्री इंटू फोर प्लस सो ऑन प्लस के इंटू के प्लस वन, ये के टर्म्स आपने लिख दी, एक टर्म और लिखनी है, इसको आप एन समझें, एन के अभी के प्लस वन, एन के अभी के प्लस वन लिखा और आगे प्लस वन मौजूद है। अच्छा, अब आपने राइट हैंड साइड को, जैसे मैंने यहाँ पे एन के अभी के प्लस वन और यहाँ पे भी के प्लस वन लिखा था, इधर भी एन के अभी के प्लस वन लिखना है, ये के प्लस वन आ गया, एन था ये के प्लस वन लिखा और आगे प्लस वन एक और लिखा हुआ आएगा, ठीक है, ये के प्लस वन, क्योंकि एन के अभी के प्लस वन लिखा और ये प्लस वन तो लिखना ही है, एन के अभी के प्लस वन लिखना और ये प्लस टू तो लिखना ही है, के प्लस वन प्लस टू और ये नीचे थ्री वाला डिवाइड हो गया। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, ये आपके पास जो इक्वेशन नंबर वन है, ठीक है, उससे हमने इक्वेशन नंबर टू उसको बनाना है। इक्वेशन वन आपके लिए सामने डिस्प्ले हो रही है, एक्स्ट्रा टर्म क्या आपके पास आ रही है, के प्लस वन इंटू के प्लस टू, ये आप ऐड करेंगे के प्लस वन इंटू के प्लस टू बोथ साइड्स पे, इक्वेशन नंबर वन के, इक्वेशन नंबर वन यहाँ तक थी, ये आपने लिख दी। एक्स्ट्रा टर्म क्या लिखनी थी, के इंटू के प्लस टू, के प्लस वन इंटू के प्लस टू आपने लेफ्ट हैंड साइड पे ऐड कर दी, ठीक, इक्वेशन नंबर वन आपके पास ये है, के इंटू के प्लस वन इंटू के प्लस टू ओवर थ्री। अब आपने राइट साइड पे भी क्या करना है, के प्लस वन इंटू के प्लस टू लिख दिया,
अब यहाँ पे देखिए कुछ, अच्छा आपने अब एलसीएम लिया 3 मल्टीप्लाई का के प्लस 1 × k+2 के साथ, ये दोनों मल्टीप्लाई है, दोनों के साथ अलग अलग मल्टीप्लाई नहीं हो सकता, प्लस होता दोनों के साथ मल्टीप्लाई था, तो एक ही दफ़ा मल्टीप्लाई होगा 3 × k+1 × k+2, और ये 3 और 3 तो कट गया, k × k+1 × k+2 ऊपर लिखा हुआ आ जाएगा। अब अगर आप यहाँ पे देखते हैं कुछ कॉमन आ रहा है या नहीं आ रहा, तो अगर आप देखते हैं तो k+1, ये भी k+1 कॉमन आ जाएगा, अच्छा, और k+2 भी कॉमन आपके पास आ रहा है, ये k+2 और ये k+2 भी कॉमन आ गया, क्या बच गया k और ये +3, k+3/3, k+1 k+2 ये दोनों हैं कॉमन, तो इधर k बच गया और यहाँ पे +3 बच गया ओवर 3, ये क्वेश्चन नंबर 2 बन गई, कंडीशन ट्रू प्रूव होगी 3 भी, और क्वेश्चन प्रूव हो गया। आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर है 8, 1 + 2 + 2² + 2³ + 1, अब ये पावर में आ गया, ठीक है, +2 की पावर k-1 हमने प्रूव करना है, ये 2 की पावर n-1 है, टाइपिंग मिस्टेक है, इज इक्वल टू 2 पावर n-1, अब हमने n के ऊपर 1 लिखना है, ठीक है, पहले मैं रीराइट कर लेता हूँ, ये आपके सामने रीराइट कर दिया, n ही था ये, 2 पावर n-1 इज इक्वल टू 2 पावर n-1, ये 2 की पावर n-1 है और ये 2 की पावर n है और -1 एक अलग से वैल्यू है। अच्छा अब अपने n के ऊपर 1 लिखना है, जहाँ पे n है वहाँ पे n के ऊपर 1 लिखना है, यहाँ पे n है और यहाँ पे n है, दोनों ही पे n के ऊपर 1 लिखना है, तो ये आपके पास 2 की पावर n³ लिखा, 1-1 लिखा हुआ आ जाएगा, 2 की पावर n³, तो 2 की पावर 1 लिखा हुआ आएगा, -1 अलग से है, 1-1 क्या हो जाएगा 0, 2 की पावर 0 आ जाएगा, 2 की पावर 1 2 होता है, -1 किसी नंबर की पावर पे 0 तो आंसर 1 होता है, 2-1 1 आ जाएगा, दोनों सेट बराबर। अब आपने क्या करना है, कंडीशन 2 सपोज करनी है कि वो ट्रू है, n इजिकल टू k के लिए 1 + 2 + 2² + 2³ + 1, 2 की पावर k-1, n के अभी आपने क्या लिख दिया k, 2 की पावर n-1 बन जाएगा, 2 की पावर k-1, n के ऊपर 1 k लिखना है अब, तो 2 की पावर k-1 लिखा हुआ आ जाएगा, क्वेश्चन नंबर 1 बन गई। कंडीशन 3 है, n के ऊपर k+1 लिखना है आपने, तो एक सेकंड, ये मैं नेक्स्ट स्लाइड पे चला गया हूँ, बैक पे आते हैं फिर इसको सॉल्व करते हैं, ये n की अभी आपने लिखना है k+1 लिखा और -1 + 1 कट जाएगा, ठीक है, तो 2 की पावर k बच जाएगी, और यहाँ पे n के ऊपर k+1 लिखा, ठीक है, इस क्वेश्चन के अंदर n की अभी k+1 लिखना ना, और आगे -1 मौजूद है, +1 - 1 कट के 2 की पावर k आ जाएगा, और n के अभी k+1 लिखा, ठीक है, तो 2 की पावर k+1 और -1 अलग से आएगी, k+1 टर्म्स का सामना आ गया। अभी क्वेश्चन 1 को हमने आगे इक्वेशन 2 बनाना है, तो हमने एक्स्ट्रा टर्म देखी थी, क्या थी, 2k एक्स्ट्रा टर्म थी, ठीक है, लास्ट स्लाइड के अंदर इक्वेशन 1 आपने लिख दी। अब 2 पावर k मैंने जैसे ये लिख दिया, एडिंग एक्स्ट्रा टर्म जो थी 2 पावर k दोनों साइड पे ऐड करनी है, लेफ्ट हैंड साइड ये सारी आपने लिख दी, 2 पावर k आपने लेफ्ट साइड पे ऐड किया, 2 पावर k-1 आपने यहाँ पे लिख दिया, और 2 पावर k राइट साइड पे भी ऐड कर दिया, 2 की पावर k ये भी है, 2 की पावर k है, तो इकट्ठा करके लिख लेते हैं, -1 को साइड पे लिख लेते हैं, ठीक है, ये साइड पे लिख दिया। अब 2 की पावर k दो दफ़ा ऐड हो रहा है, ठीक है, 2 की पावर k दो दफ़ा ऐड हो रहा है, तो 2 × 2 पावर k आ जाएगा, -1 बेसिस सेम है, मल्टीप्लाई पावर ऐड हो जाएगी, ये दोनों की बेस सेम है, पावर कुछ भी ना लिखी तो 1 होती है, 1 + k लिखे या k+1 लिखे, -1 ये क्वेश्चन 2 बन गई, कंडीशन 3 सेटिस्फाई होगी, क्वेश्चन प्रूव हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 आपके पास फ्रैक्शन की फॉर्म में आ गया, 1/3 + 1/9 + 1/27, यही पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड में 1/3 1/3² 1/3³ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे क्वेश्चंस काफ़ी सारे सेम हैं, बस वो थोड़ा सा घुमाया फिर है, +1 1/3 पावर n इज इक्वल टू 1/2, सेम वही क्वेश्चन है, 1/2 × 1 - 1/3 पावर n हमने प्रूव करना है, n के ऊपर 1 लिखते हैं सबसे पहले, कंडीशन 1 के अंदर 1/3 की पावर n था 3 की पावर 1 लिख दी, 1/2 1 - 1/3 की पावर 1 लिखना है, 3 की पावर 1 का मतलब 3 होता है ना, 1/3 आपके पास आ गया, 1/2 1 - 1/3 को 1 से मल्टीप्लाई किया, 3 ना 3-1 एलसीएम ले रहे हैं, 3-1 कितना होता है 2 2/3, ये 2 और 2 अपर नीचे कट जाएंगे, 1/3 = 1/3, कंडीशन 1 ट्रू होगी, कंडीशन 2 हमने सपोज करनी है n इजिकल टू k, तो 1/3 + 1/9 + 1 चलेगा, 1/3 की पावर n के भी आपने k लिख दिया, 1/2 1 - 1/3 की पावर n था, n के भी आपने k लिख दिया, तो 1/3 की पावर k बन गया। अब इक्वेशन नंबर 2
हमारे पास आएगी, वो कैसे आएगी, एन के बाई के प्लस वन हमने लिखना है, वन ओवर थ्री प्लस वन ओवर नाइन प्लस वन ओवर 27 प्लस सो ऑन वन ओवर थ्री की पावर के, ये के टर्म्स थी, अब हमें के प्लस वन टर्म लिखनी है तो एन के बाई के प्लस वन लिखना है, ये एन एन समझें क्योंकि क्वेश्चन में था हमने एन के बाई के लिखा था, तो थ्री की पावर एन बन जाएगी थ्री की पावर के प्लस वन एन के बाई के प्लस वन लिखने से, वन ओवर टू कैसा आएगा, वन माइनस भी आएगा और वन ओवर थ्री की पावर एन थी तो थ्री की पावर एन प्लस एन के बाई के प्लस वन लिखना ना, तो थ्री की पावर एन बन जाएगी थ्री की पावर के प्लस वन। अब आपके पास एक्स्ट्रा टर्म अगर आप देखते हैं, ठीक है, इसको अगर थोड़ा सॉल्व कर ले तो बेहतर हो जाएगा, एक्स्ट्रा टर्म तो आपको नज़र आगी, वन ओवर थ्री की पावर के प्लस वन है, थ्री की पावर के प्लस वन, वन के साथ मल्टीप्लाई करके थ्री की पावर के प्लस वन माइनस वन, ये क्वेश्चन नंबर टू बन गई, वरना जो लास्ट में थोड़ा सा मसला आएगा उसको बचने के लिए क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने लिख दी, एलसीएम मैंने लिया था कि आपके लिए आसानी हो जाए, आखिर में मसला ना आए। तो इक्वेशन वन आपके पास यहाँ तक थी, उसके अंदर आपने एक्स्ट्रा टर्म वन ओवर थ्री की पावर के प्लस वन ये मैंने लिख दिया एडिंग, वन ओवर थ्री के प्लस वन ऑन बोथ साइड ऑफ इक्वेशन वन, ये ऐड कर दिया लेफ्ट साइड पे भी, और वन ओवर टू वन माइनस वन ओवर थ्री की पावर के राइट हैंड साइड लिखी और उसमें भी वन ओवर थ्री की पावर के प्लस वन एक्स्ट्रा वाली ऐड कर दी। अब राइट हैंड साइड को सिर्फ सॉल्व करना है। अच्छा, पहले इसका एलसीएम ले लेते हैं, थ्री पावर के को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री की पावर के माइनस वन, एलसीएम वाला थ्री की पावर के आ गया, वन ओवर थ्री के प्लस वन एज इट इज़, वन ओवर टू ब्रैकेट के बाहर भी एज इट इज़। अब इसका इकट्ठा एलसीएम लेते हैं, टू भी एलसीएम आ रहा है और थ्री की पावर के छोटी और थ्री की पावर के प्लस वन बड़ी है तो बड़ी पावर एलसीएम में आती है। अच्छा, ये टू और टू कट गया, थ्री की पावर के और थ्री की पावर के भी कट गया, एक थ्री बच गया, ठीक है, एक थ्री बच गया तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री की पावर के माइनस वन के साथ, थ्री की पावर के माइनस वन के साथ थ्री मल्टीप्लाई हो गया, थ्री की पावर के प्लस वन पूरा ही कट जाएगा, टू बच जाएगा, टू को वन से मल्टीप्लाई किया, टू सेंटर में प्लस का साइन है। अच्छा, अब आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो थ्री को थ्री की पावर के से मल्टीप्लाई किया तो बेसिस सेम है ना, थ्री की पावर वन है और थ्री की पावर के है, बेसिस सेम है तो मल्टीप्लाई और पावर ऐड होती हैं, थ्री की पावर वन प्लस के या के प्लस वन लिखें एक ही बात है, थ्री को वन से मल्टीप्लाई किया थ्री तो ये बनेगा माइनस थ्री, माइनस थ्री में टू ऐड किया तो माइनस वन होता है, ठीक है, एक स्टेप बीच में लिखना चाहिए था, खैर मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तो ये अगर आप देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर टू बन चुकी है, यही प्रूव कर रहा था। अब आपने क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ आना है, क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, ये अब कॉम्बिनेशन आ गए हैं। अच्छा, एक तो लिखते हैं फाइव सी फाइव, फाइव लिख के साइड पे थोड़ा सा सी लिख के फिर साइड पे फाइव लिखते हैं, या अगर आप ब्रैकेट के अंदर फाइव और सी फिर लिखने की जरूरत नहीं होती, नीचे फाइव लिख दें ब्रैकेट के अंदर, ऊपर फाइव और नीचे फाइव, इसका मतलब फाइव सी फाइव होता है, ये सिक्स सी फाइव है, ये सेवन सी फाइव है, प्लस ऑन एन प्लस फोर सी फाइव इज इक्वल टू एन प्लस फाइव सी सिक्स। एक कॉम्बिनेशन का नाम, इसके को भी हमने मैथमेटिकल इंडक्शन के जरिए प्रूव करेंगे। एन के अभी वन लिखना है, यहाँ पे एन है वन प्लस फोर ओवर ओवर तो नहीं है, ठीक है, ये बच्चे ओवर लिख देते हैं तो चलें, ये मैंने बता दी ये फाइव आ गया, यहाँ पे एन के वन लिखा वन प्लस फाइव और नीचे ये सिक्स आ गया, ओवर नहीं लिखना, वन प्लस फोर कितना था फाइव, फाइव सी फाइव, ठीक है, सी बोल देना ज़्यादा बेहतर है, वन प्लस फाइव सिक्स, सिक्स सी सिक्स, फाइव सी फाइव के लेटर में चेक करेंगे वन आएगा, सिक्स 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 सी सिक्स भी के लेटर में चेक करेंगे वन आएगा, दोनों साइड प्रूव होगी। कंडीशन वन ट्रू, कंडीशन टू में एन के अभी के लिखना है, ठीक है, आपने एन के अभी के लिख दिया तो आपके पास ये आ जाएगा फाइव सी फाइव, सिक्स सी सिक्स, सेवन सी सिक्स सी फाइव, सिक्स सी फाइव, सेवन सी फाइव प्लस वन के प्लस फोर सी फाइव, एन के अभी आपने सिर्फ के लिखा है, यहाँ पे के लिखा तो के प्लस फाइव सी सिक्स, ये क्वेश्चन नंबर वन आ गई। अब हमने क्वेश्चन नंबर टू बनानी है तो एन के बाई के प्लस वन लिखना है और हमें एक एक्स्ट्रा टर्म लिखनी पड़ेगी, के टर्म्स तो आपने ये लिख दी, ठीक है, अब आपने एक्स्ट्रा टर्म लिखनी है तो ये एन एन के बाई के प्लस वन लिखा प्लस फोर एज इट इज आएगा, नीचे ये जो फाइव था सी फाइव इसको बोलना चाहिए इज इक्वल टू एन के बाई के प्लस वन लिखा प्लस फाइव एज इट इज और ये सी सिक्स। अब एक्स्ट्रा टर्म आपको नजर आ रही है, वन प्लस फोर कितना हो जाएगा फाइव, के प्लस फाइव सी फाइव और के वन प्लस फाइव कितना हो जाएगा सिक्स, ए प्लस सिक्स सी सिक्स बनेगा। एक्स्ट्रा टर्म इक्वेशन नंबर वन में ऐड करते हैं, इक्वेशन वन यहाँ तक आ गई, इक्वेशन वन में के प्लस फाइव सी फाइव ऐड किया, ये इक्वेशन वन थी, लेफ्ट साइड भी ऐड कर दिया, राइट साइड पर भी ऐड करते हैं, के प्लस फाइव सी सिक्स में के प्लस फाइव सी फाइव ये दोनों तरफ ऐड कर दिए, के प्लस फाइव सी फाइव एक्स्ट्रा टर्म थी। तो इसको आगे सॉल्व करते हैं,
के प्लस फाइव, ये भी के प्लस फाइव है, ठीक है। एक फार्मूला आपके सामने पहले लिख दूं, एन एन ऊपर आ रहा है, नीचे आर आर माइनस वन आ रहा है, तो ये ऊपर एन है उसमें एक वैल्यू ऐड हो जाएगी, ठीक है। एन प्लस वन फार्मूला है, याद रखने की ट्रिक बता रहा हूँ। और नीचे जो बड़ी वैल्यू है वो आर है, ऊपर वाली वैल्यू में वन इंक्रीमेंट ऐड होगा और नीचे बड़ी वैल्यू जो वो लिख देनी है। ये फार्मूला एक आपको समझा रहा हूँ, के प्लस फाइव है, ठीक है। एक हम इसमें अगर वन ऐड करेंगे तो के प्लस सिक्स बन जाएगा, और नीचे सिक्स और फाइव दो वैल्यूज हैं, बड़ी वैल्यू सिक्स है तो ये सिक्स लिख दिया, ये इक्वेशन टू बन गई। अगर यहाँ से समझ ना आ रहा तो आपने इसको देख के इधर लिख लेना है। ये भी कंडीशन थ्री प्रूव होगी। अब क्वेश्चन प्रूव हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन है। सिर्फ इसमें फाइव के बजाय टू सी टू आ गया, टू सी टू, थ्री सी टू, फोर सी टू, एन सी टू, ये बीच में प्लस वन है, इजिकल टू एन प्लस वन सी टू। और पहले सब में एन की वैल्यू गिवन नहीं थी ना, एन के वन लिखा था, अब एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू टू लिखा था, टू लिखेंगे या टू से बड़ी वैल्यू इसमें पुट करेंगे, इससे छोटी वैल्यू पुट नहीं कर सकते, ठीक है। एन के टू लिखा, टू सी टू लिखा हुआ आएगा आपके पास, और टू प्लस वन सी थ्री लिखा हुआ आ गया, टू सी टू जो होता है वो वन होता है, तो ये टू सी टू वन आ गया और थ्री सी थ्री भी वन आ जाएगा, ठीक है। अब आपने क्या करना है, एन की अब के लिख के आपने सपोज करना है कंडीशन वन टू ट्रू हो चुकी है, टू सी टू, थ्री सी टू, फोर सी टू, के सी टू, एन की अब के लिखना है, यहाँ पे के लिखा तो के प्लस वन सी थ्री आ जाएगा। ये एन इजिकल टू के लिए चीज सपोज करनी होती है कंडीशन टू, कंडीशन थ्री में एन के अब आपने के प्लस वन लिखना है, तो ये टू सी टू, थ्री सी टू, फोर सी टू, के सी टू, तो यहाँ तक आ गया के टर्म्स का सम। आपने अब के टर्म्स लिखनी, एक एक्स्ट्रा टर्म लिखना है, तो एन की अब इसको एन समझे, एन के अब के प्लस वन और सी टू, ये क्वेश्चन में तो एन था ना, हमने एन के अब के लिखा था, ये भी आपका एन था, एन के अब के प्लस वन लिखा, प्लस वन ओवर बल्कि ओवर नहीं बोलना सी, इसको बोलना है सी थ्री। अब इसको सॉल्व करते हैं, एक्स्ट्रा टर्म आपको नजर आ रही है के प्लस वन सी टू, ये आपने ऐड करनी है। पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं राइट साइड को, वन प्लस वन टू हो जाएगा, के प्लस टू सी थ्री बनेगा। अब एक्स्ट्रा टर्म के प्लस वन सी टू है, आपने इक्वेशन वन की दोनों साइड पे ऐड करना है, टू सी, तो आपने इक्वेशन वन ये आपने टू सी टू प्लस थ्री सी टू प्लस फोर सी टू प्लस के सी टू ये लिख दी। अब इसमें एक्स्ट्रा जो टर्म है के प्लस वन सी टू है, ये के प्लस वन सी टू राइट साइड पे भी ऐड करनी, लेफ्ट साइड पे भी, तो लेफ्ट साइड पे ऐड कर दी। अब इक्वेशन वन अगर आप देखें उसकी राइट हैंड साइड है के प्लस वन सी थ्री, उसमें भी एक्स्ट्रा वाली टर्म के प्लस वन सी टू ऐड कर दी। अब इसको सॉल्व कर दें, जैसे मैंने लास्ट टाइम बताया था, ऊपर देखें एन आपको नज़र आ रहा है, तो इसमें एक इंक्रीमेंट वन ऐड हो गया एन प्लस वन, और नीचे आर एक वैल्यू और आर माइनस वन है, दोनों में से बड़ी वैल्यू आर है तो नीचे आर आपने लिखना है, तो के प्लस वन ऊपर देखें लिखा हुआ आर है, तो आपने इसमें एक इंक्रीमेंट ऐड करना है, तो आपके इस के प्लस टू लिखा हुआ आएगा, और नीचे थ्री और टू में से बड़ी वैल्यू थ्री है, तो ये थ्री लिख दिया, इक्वेशन नंबर टू बन गई, कंडीशन थ्री सेटिस्फाई होगी, क्वेश्चन प्रूव हो गया। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का फर्स्ट पार्ट है, ये शो डैड है, प्रूव डैड अब आ गया है, सब पहले प्रूव डैड ही था। शो डैड बाय यूज मैथमेटिकल इंडक्शन डैड फाइव पावर टू एन माइनस वन ओवर ट्वेंटी फोर इज एन इंटीजर। अच्छा, अब आपने एन के अब वन लिखना है, एन की वैल्यू गिवन नहीं है, तो फाइव की पावर टू एन है, फाइव की पावर टू, एन के अब आपने वन लिखना है ना, माइनस वन ओवर ट्वेंटी फोर, टू वन से टू होते हैं, फाइव की पावर टू कितना होगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव माइनस वन नीचे ट्वेंटी फोर आ गया, ट्वेंटी फाइव माइनस वन ट्वेंटी फोर ओवर ट्वेंटी फोर वन, वन क्या होता है इंटीजर। अब आपने कंडीशन वन ट्रू कर दी, कंडीशन वन ट्रू कर दी, कंडीशन टू में एन के अब के आपने पुट करना होता है, लेट इट बी ट्रू फॉर एन इज इक्वल टू के, और एन बिलोंगिंग टू एन है, तो एन आपका इंटीजर होता है। अब आपने क्या करना है, फाइव की पावर टू एन था, तो एन के अब के लिखा है, फाइव की पावर टू के माइनस वन ओवर ट्वेंटी फोर, हमने सपोज करना है कि ये इंटीजर है, यानी कि पूरा पूरा डिवाइड होना चाहिए, पॉइंट्स में आंसर नहीं आना चाहिए, इंटीजर से मुराद ये। कंडीशन थ्री में एन की अब के प्लस वन लिख के अब इसको आपने प्रूव करना है, पहले जितने भी क्वेश्चन थे वो सारे सो ऑन थे, यानी कि सम था, सम ऑफ एन टर्म्स था। अब यहाँ पे सम ऑफ एन टर्म्स नहीं है, ये पहली टाइप खत्म होगी, अब दूसरी टाइप है, इसमें इंटीजर लिखा हुआ है, यानी कि पूरा पूरा डिवाइड होना चाहिए, किसी में फैक्टर लिखा हुआ आएगा, एक इनइक्वालिटी का क्वेश्चन कुछ आ जाएंगे, तीन टाइप से क्वेश्चन है। अब ये सम ऑफ टर्म्स नहीं है, तो इनके अब आपने के प्लस वन लिखना है, ठीक है, ये फाइव की पावर टू एन के अब आपने के प्लस वन लिख दिया, माइनस वन ओवर ट्वेंटी फोर, हमने ये प्रूव करना है कि ये इंटीजर है। अब इसी को हमने कोई एक्स्ट्रा टर्म नहीं देखनी, कोई कुछ नहीं देखना, पहले तो सम ऑफ टर्म्स ही, तो हमने
के प्लस वन का मतलब था कि के प्लस वन टर्म्स, एन की जगह पे के लिखा था उसका मतलब है के टर्म्स, क्योंकि वहाँ पे सम ऑफ टर्म्स थी, यहाँ पे सम ऑफ टर्म्स नहीं है। अब आपने एन के पे के प्लस वन लिख के और हमने चेक करना है कि इंटीजर आएगा या नहीं आएगा, अब वो लंबी चौड़ी सोच वाला मामला नहीं रहा। अब इसको 5 की पावर 2 के प्लस 1, ये मैंने दोबारा से लिख के -1/24। अब हम इसको चेक करेंगे इंटीजर आता है या नहीं आता, ये 2 मल्टीप्लाई होगा के साथ, तो 2k और 2 को 1 से मल्टीप्लाई किया 2, और ये प्लस भी साथ आ गया -1/24। अच्छा, अब इसमें थोड़ा सा ट्रिक ज़रूर आएगी, ये जैसे अगर दो नंबर्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना, बेसिस सेम हो, 5 और 5 बेसिस सेम हो, मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो पावर ऐड होती है, 2k+2 है ना, तो अब हमने 2k+2 को ब्रेक करके लिखा 5 की पावर 2k और 5 की पावर 2। ब्रेक करके क्यों लिखा अभी इसकी रीज़न बताऊंगा, और माइनस वन आपने लिखना है। आपने क्या करना है, 5 की पावर 2 है जो साइड पे की है वो आपने माइनस भी करनी है और प्लस भी करनी है, ठीक है। ये क्यों करनी है अभी इसकी रीज़न बताऊंगा। ओवर 24 ये माइनस और प्लस अगर करेंगे तो ये दोनों वैल्यूज कट के ना, क्वेश्चन वही रहता है। एक चीज़ ये देखें, अब इन दोनों में से 5 की पावर 2 कॉमन लेनी थी, इसलिए हमने 5 की पावर 2 पहले ये ब्रेक की थी और फिर 5 पावर 2 माइनस भी कर दी, प्लस भी कर दी, ताकि इसमें से कॉमन आ जाए और ये जो क्वेश्चन था ना वो बन जाए 5 की पावर 2 के -1/24। 5 की पावर 2 कॉमन ली तो 5 की पावर 2 के बच गया, यहाँ से 5 की पावर 2 कॉमन ली तो 1 बच गया, सेंटर माइनस का साइन है। अच्छा, एलसीएम ब्रेक कर लेते, 24 इसके भी नीचे डिवाइड और इसके भी नीचे डिवाइड, 5 का स्क्वायर 25 -1/24। एक दो स्टेप में इसमें छोड़ गया, लेकिन अगले क्वेश्चन में मैंने पूरा डिटेल में लिखा हुआ है। 5 पावर 2 के -1/24 इंटीजर था, 5 की पावर 2 25 होता है, 25 इंटीजर है, इंटीजर को इंटीजर से मल्टीप्लाई करेंगे, इंटीजर आता है ना, 25 - 1 कितना होता है 24 ओवर 24 1 आएगा, 1 क्या होता है इंटीजर, इंटीजर में 1 भी इंटीजर है ऐड करेंगे तो इंटीजर आता है, तो आंसर इंटीजर आ गया, कंडीशन 3 प्रूव होगी, क्वेश्चन प्रूव हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 12 का सेकंड पार्ट आ गया, शोड बाय मैथमेटिकल इंडक्शन 10 की पावर n+1 ओवर, तो बाद में आएगा -9n - 10/81 इज एन इंटीजर, हमने इसको प्रूव करना है इंटीजर है, केस 1 में n की जगह 1 पुट करना है, 10 की पावर n+1 थी, n की जगह 1 लिखा तो 10 की पावर 1+1 -9n, n की जगह 1 लिख दिया -10/81, 1+1 की जगह 2, 10 की पावर 2 981 9 आ जाएगा, माइनस का साइन -10, 10 का स्केयर क्या होता है 100, 100 माइनस 9 आपके पास आएगा 91 में से 10 माइनस करेंगे तो आंसर आएगा 81 ओवर 81 क्या आ जाएगा 1 क्या इंटीजर है। अब अपने n की अब k पुट करना है, n की अब k पुट करके खाली सपोज करना है कि इंटीजर लेट बी ट्रू फॉर n इज इक्वल टू k बिलोंगिंग टू n क्या इंटीजर, तो अब अपने 10 की पावर n था, n की अब k लिखा +1 ठीक है, -9 n था, n की अब k लिखा 9k हो गया, -10 ओवर 81 ईयर सपोज करना है कि इंटीजर है, केस 3 कंडीशन 3 n के पे k+1 लिखना है और इसको प्रूव करना है कि ये इंटीजर है या नहीं है, तो ये आपके पास 10 की पावर n था, n के अब आपने क्या लिख दिया k+1, आगे +1 मौजूद है वो भी लिखना है, -9 n के अब आपने k+1 लिखा, वैल्यू जब भी पुट करेंगे ब्रैकेट लगाएंगे -10 ओवर 81 और हमने चेक करना है कि इंटीजर आएगा या नहीं आएगा, तो ये मैंने रीराइट किया। अब इसको सॉल्व करते हैं आगे, 10 की पावर k+1+1 ठीक है क्या होगा, 10 की पावर k+2 हम लिख सकते हैं, लेकिन इसको पावर को ब्रेक करके लिखेंगे जैसे कि लास्ट क्वेश्चन में किया था, 5 की पावर को ब्रेक करके लिखा था, अगर बेसिस सेम हो मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो पावर ऐड होती हैं, इसी तरह 10 ये बेस है इसको हम सेपरेट करके लिख लेते हैं, 1 पावर k+1 लिखेंगे और 1 10 की पावर 1 लिखेंगे, 10 की पावर 1 लिखें यहाँ पे 1 या ना लिखें एक ही बात है, 10 की पावर 1 10 ही होता है, -9 को k से मल्टीप्लाई किया -9k, -9 को 1 से मल्टीप्लाई किया -9 - 10 ओवर 81 आ गया, 10 को मैं 9+1 लिख रहा हूँ, 10 की पावर k+1 एज इट इज -9k, -9 - 10 ओवर 81। अब 10 की पावर k+1 को 9 से मल्टीप्लाई करूँगा, अच्छा मैंने 9+1 क्यों लिखा कि ये क्वेश्चन बनाना है, 10 की पावर k+1 -9k, एक मुझे 10 की पावर k+1 चाहिए था, तो मेरे पास 10 की पावर k+1 10 था, 10 को मैंने ब्रेक इसलिए लिखा करके कि ताकि 10 की पावर k+1 एक सेपरेट हो जाए, -9k -10 बन जाए,
तो 10 की पावर के प्लस 1 को 9 से मल्टीप्लाई किया, 9 इंटू 10 की पावर के प्लस 1, 10 की पावर के प्लस 1 को 1 से मल्टीप्लाई किया, 10 की पावर के प्लस 1 माइनस 9 के माइनस 9 माइनस 10 ओवर 81। अब अरेंज करके पहले एक क्वेश्चन वाली चीज़ें लिखें कि 10 की पावर के प्लस 1 माइनस 9 के माइनस 10 लिखना हमने, 10 की पावर के प्लस 1 आपने लिख दिया, माइनस 9 के लिख दिया, माइनस 10 लिख दिया, बाकी जो वैल्यूज बच गए वो लिख देते हैं। 9 इंटू 10 की पावर के प्लस 1 आपके पास बच गया और माइनस 9 बच गया ओवर 81। अब एलसीएम ब्रेक करते हैं, ये पहली तीन वैल्यूज के नीचे 81 लिख देते हैं और बाकी दो वैल्यूज के भी नीचे 81 लिख देते हैं। ये क्वेश्चन आपके पास बन गया था, क्वेश्चन नंबर 1 बन गई थी, उसमें हमने कहा था कि ये इंटीजर है, यहाँ से 9 कॉमन आ सकता है, 9 कॉमन आएगा ये तो इंटीजर बन गया। ठीक है, ये 2 साथ में ये टाइपिंग मिस्टेक हो गई है इसको, तो ये मैंने करेक्शन कर दी। 9 यहाँ से कॉमन लिया तो 10 की पावर के प्लस 1 बचेगा, 9 कॉमन लिया तो यहाँ पे 1 बचेगा ओवर 81, 9 1 9 9 81 ऊपर बच जाएगा 10 की पावर के प्लस 1 माइनस 1। अब हमने चेक करना है ये इंटीजर है या नहीं है, तो आप n की जगह पे k की जगह पे अगर 1 पुट करते हैं, ठीक है, k की जगह पे 1 पुट करते हैं, 1 प्लस 1 क्या हो जाएगा 2, 10 की पावर 2 कितना हो जाएगा 100, 100 माइनस 1 कितना हो जाएगा 99, 99 को 9 पे डिवाइड करेंगे 11, तो 11 क्या आता है इंटीजर। ठीक है, आप k की जगह पे कोर वैल्यू भी पुट करके देख सकते हैं, आंसर इंटीजर ही आएगा। ये एक थोड़ा सा सोचने वाला क्वेश्चन था, इंटीजर आ गया, यही कंडीशन 3 प्रूव करनी थी। अब क्वेश्चन नंबर 13 आ गया, उसका फर्स्ट पार्ट है, जैसे मैंने कहा था कि थर्ड टाइप जो है वो इनइक्वालिटी आएगी, लेस देन ग्रेटर देन का सिंबल आ जाएगा, यहाँ पे 2 पावर n इज ग्रेटर देन n हमने प्रूव करना है फॉर ऑल n, ये उल्टा a जो है इसको फॉर ऑल पढ़ते हैं, n क्या इंटीजर है, n के पे आपने 1 पुट करके देखना है, 2 की पावर 1 n की वैल्यू गिवन नहीं है, ग्रेटर देन का सिंबल आ गया, n के मान लिखा 2 की पावर 1 2 होता है, 2 1 से बड़ा ही होता है ना, ये कंडीशन 1 ट्रू होगी, कंडीशन 2 में n की अभी k लिख के सपोज करना है, 2 की पावर n था, 2 की पावर k लिख दिया ग्रेटर देन और n की अभी k लिख दिया और k क्या है आपके पास इंटीजर है। अब आपने कंडीशन 3 सपोज नहीं करनी, इसको प्रूव करना है, n की अभी k प्लस 1 लिखना है, तो ये आपके पास 2 की पावर n था, n की अभी k प्लस 1 लिखा, ठीक है, n था ना ये क्वेश्चन में, तो हमने k लिखा था, अब k प्लस इधर एन के भी के प्लस 1 लिख देंगे और के आपके पास इंटीजर है, के प्लस 1 भी इंटीजर ही होगा, मल्टीप्लाई होने बेसिस सेम है तो पावर्स ऐड होती है ना, अगर आप पावर ऐड हो रही तो उनको सेपरेट भी करके लिख सकते हैं, मैं भी लास्ट क्वेश्चन में बता चुका 2 की पावर के और 2 की पावर 1 को लिख सकते हैं, 2 की पावर के प्लस 1 तो 2 की पावर के प्लस 1 को लिख सकते हैं 2 की पावर के इंटू 2, के प्लस 1 आपने एज इट इज लिख दिया, क्वेश्चन नंबर 2 बन गई। अच्छा, इनइक्वालिटी का थोड़ा सा तरीका डिफरेंट होता है, पहले सम ऑफ टर्म्स थी, हमने एक्स्ट्रा टर्म ऐड करनी थी, ठीक है, दोनों साइड पे, लेफ्ट साइड राइट साइड पे, और जो फैक्टर वाला या क्वेश्चन था, फैक्टर वाला या डिविजिबल आएगा, मल्टीपल आएगा या इज इक्वल टू इंटीजर आएगा, तो उसमें आपने इनके भी के प्लस 1 लिख के हमने चेक करना इंटीजर है या नहीं है, लेकिन अगर आपके पास लेस देन या ग्रेटर देन का सिंबल आएगा तो हमने क्या करना है, उसका तरीका थोड़ा सा डिफरेंट होगा। अभी अगर आप इनइक्वालिटी 1 को और इनइक्वालिटी 2 को कंपेयर करते हैं तो इनइक्वालिटी 2 में 2 है, ठीक है, और इनइक्वालिटी 1 में 2 नहीं है, 2 की पावर के दोनों साइड पे, बड़ी साइड को आपने देखना है, बड़ी साइड पे कौन सी वैल्यू एक्स्ट्रा है, जो वैल्यू एक्स्ट्रा है वो आपने अगर मल्टीप्लाई तो मल्टीप्लाई करनी है, ऐड हो तो ऐड करनी है, ठीक है, तो आप यहाँ पे देखें 2 मल्टीप्लाई एक्स्ट्रा, तो हमने मल्टीप्लाइंग बाय 2 थ्रू आउट कर देना है इक्वेशन इनइक्वालिटी 1 को, 2 की पावर के तो पहले से था 2 मल्टीप्लाई कर दिया, के तो पहले से था 2 मल्टीप्लाई कर दिया आपने, अब के इंटू 2 का मतलब 2 के होता है, 2 के से छोटी वैल्यू आप इस तरफ लिख सकते हैं, ठीक है, लेस वाली साइड पे, ये साइड बड़ी है, बड़ी साइड को आपने क्या कर दिया बना दिया है, अब आपने छोटी साइड बनानी है, तो 2 के से छोटी वैल्यू लिख सकते हैं, 2 के से भी अगर पुट करने से ये वैल्यू अगर बड़ी आ रही है, तो अगर 2k से छोटी वैल्यू पुट कर लेंगे तो ये साइड फिर भी छोटी होगी, तो अगर हम यहाँ पे k की जगह पे 1 पुट करते हैं, 2 चलें 3 पुट करके देख लेते हैं, 2 3 इधर 6 होते हैं, ठीक है, और यहाँ पे 3 और पुट करूँगा तो 4 आएगा, 6 4 से बड़ा है, ठीक है, 2 अगर यहाँ पे k की जगह पे 3 पुट करते हैं, 2 3 इधर 6 और यहाँ पे 3 पुट करते हैं तो 4 6 4 से बड़ा है, अगर 6 पुट करने से भी ये आंसर छोटा आ रहा है 2k वाला, तो उससे छोटी वैल्यू अगर हम पुट करते हैं, 6 की जगह पे 4 पुट करेंगे
तो ये आंसर मजीद छोटा होगा, तो हम टू के की जगह पे के प्लस वन खुद से लिख देंगे। हमने इसको जो इनइक्वालिटी टू है उसको देख के अपनी मर्जी से एक नंबर लिख सकते हैं। ऐसा नंबर आप लिख सकते हैं जिससे क्वेश्चन के अंदर चेंजिंग ना आए, यानी कि के प्लस वन छोटा नंबर है टू के से, तो हम इससे छोटा नंबर इस साइड पे लिख सकते हैं। ये इनइक्वालिटी टू बन गई, कंडीशन थ्री प्रूव होगी, क्वेश्चन प्रूव हो गया। अब इसका एक और क्वेश्चन, ठीक है, अभी इनइक्वालिटी के कुछ पार्ट्स मजीद रहेंगे, आपको मैं डिस्कस करूँगा। यूज़ प्रिंसिपल ऑफ एक्सटेंडेड मैथमेटिकल इंडक्शन टू प्रूव डैट एन फैक्टोरियल इज ग्रेटर देन एन स्क्वायर फॉर एवरी इंटीजर इंटीग्रल वैल्यू, अब यहाँ पे बोल दिया उसने फॉर एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू फोर। अब फोर से बड़ी वैल्यूज आपने पुट करके देखनी है, क्योंकि उसने क्वेश्चन में कंडीशन दे दी है एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू फोर, फोर या फोर से बड़ी वैल्यू। एन के अभी फोर अगर लिखते हैं, फोर का फैक्टोरियल इज ग्रेटर देन फोर का स्केयर, फोर फैक्टोरियल मैंने आपको बताया था फोर मल्टीप्लाई बाई थ्री मल्टीप्लाई बाई टू मल्टीप्लाई बाई वन, तो कितना आएगा 24। कैलकुलेटर से भी आंसर चेक हो सकता है, फोर का स्केयर कितना होता है 16। 24 16 से बड़ा है, कंडीशन वन ट्रू होगी। कंडीशन टू में एन के अभी के लिखना है, तो एन फैक्टोरियल के फैक्टोरियल बन जाएगा ग्रेटर देन एन के अभी के लिखा, तो एन का स्केयर बन गया के का स्केयर फॉर एवरी इंटीग्रल वैल्यू ऑफ एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू फोर था, तो के इज ग्रेटर देन आर इक्वल टू फोर आ जाएगा। अब एन के अभी के प्लस वन आपने लिखना है, ठीक है। अब आपने कंडीशन थ्री में एन के अभी के प्लस वन पुट करना है, आपका एन था एन के अभी के प्लस वन लिखा था, फैक्टोरियल आ गया, ये एन का स्केयर था, आपने एन के अभी के लिखा था ना, तो अब एन के अभी के प्लस वन लिखेंगे तो के प्लस वन का स्केयर बन जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ सोचनी है, अगर किसी भी छोटे फैक्टोरियल को उस नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट नंबर का फैक्टोरियल बन जाएगा, ठीक है। ये आप ये सोचने वाली आपने बात याद रखनी है, अगर फोर फैक्टोरियल को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फैक्टोरियल बनेगा, फाइव फैक्टोरियल को उससे नेक्स्ट नंबर सिक्स है तो सिक्स फैक्टोरियल बनेगा, के फैक्टोरियल उससे नेक्स्ट नंबर के प्लस वन है तो के प्लस वन फैक्टोरियल बन जाएगा, ये आपने याद रखना है। अब इनइक्वालिटी वन में के फैक्टोरियल है, हमें के प्लस वन फैक्टोरियल चाहिए, ठीक है, तो के प्लस वन फैक्टोरियल हमने बनाना है, तो किस तरह बनेगा अभी आपको मैंने बताया उससे नेक्स्ट नंबर मल्टीप्लाई करने से। अच्छा एक चीज़ यहाँ पे पहले इसको ज़रा सॉल्व कर रहे थे, के प्लस वन फैक्टोरियल लिख दिया, के प्लस वन का होल स्केयर खोलना है, के स्केयर प्लस वन प्लस टू के ए प्लस बी का होल स्केयर आपने ओपन कर दिया फॉर एवरी इंटीग्रल वैल्यू ऑफ एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू फोर। अब मल्टीप्लाइंग थ्रू आउट बाय के प्लस वन टू मेक के प्लस वन फैक्टोरियल, आपको बताया था कि के फैक्टोरियल को नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट नंबर का फैक्टोरियल आ जाता है इनइक्वालिटी वन को। इनइक्वालिटी वन में क्या था, के फैक्टोरियल था, हमने के प्लस वन से मल्टीप्लाई कर दिया, के का स्केयर पहले से था, आपने के प्लस वन से मल्टीप्लाई कर दिया, के को के स्केयर से मल्टीप्लाई करिए के क्यूब, वन को के स्केयर से मल्टीप्लाई किया, के स्केयर प्लस का साइन है, के प्लस वन को के फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई किया, के प्लस वन फैक्टोरियल बन गया। अब मैंने आपको कहा था कि ये चीज़ पहले से छोटी है और इससे छोटी वैल्यू आप इस साइड पे लिख सकते हैं, ये साइड छोटी रहनी चाहिए, आप अपनी मर्जी की कोई वैल्यू लिख दें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। ज़्यादा समय में नहीं आ रहा तो आप क्या करें, के क्यूब की जगह पे देखिए के स्केयर तो आपको चाहिए ही चाहिए, के स्केयर चाहिए, वन प्लस टू के चाहिए आपके, के क्यूब है, के क्यूब के वन प्लस टू के लिख दें। अब अगर आप चेक करके देखें के की वैल्यू फोर के बराबर अगर पुट करें, फोर का क्यूब कितना होता है 64, यहाँ पे फोर पुट किया, फोर टू द एट प्लस वन नाइन, तो बड़ी वैल्यू पुट करने से भी अगर ये साइड छोटी है, ठीक है, तो अगर हम उससे छोटी वैल्यू पुट कर लेंगे तो ये साइड फिर भी छोटी होगी, तो ये हमने चेक करना होता है। अब ये कंडीशन ट्रू होगी, क्वेश्चन प्रूव हो गया। आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है और फिर 15 क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन होगा। अब इसमें फैक्टर का आ गया, किसी भी फैक्टर है, कहीं भी मल्टीपल है, कहीं भी डिवीजन है, कहीं पे इज इक्वल टू इंटीजर डिवाइड करके उसने लिखा हुआ, एक ही मतलब है, शो डैट फाइव इज ए फैक्टर ऑफ थ्री पावर टू एन माइनस वन प्लस टू पावर एन माइनस वन वेयर एन इज एनी पॉजिटिव इंटीजर। अब ये फैक्टर का मतलब होता है कि आप इसको डिवाइड करेंगे अगर फाइव के ऊपर तो आंसर आना चाहिए इंटीजर, पूरा पूरा डिवाइड होना चाहिए, फैक्टर का मतलब पूरा पूरा डिवाइड होना चाहिए, आंसर डेसिमल में नहीं आना चाहिए। एन के अभी वन लिखना है आपने, यहाँ पे थ्री की पावर टू एन था, एन के अभी वन लिखा, माइनस वन प्लस टू पावर टू एन के अभी वन लिख दिया, माइनस वन ओवर फाइव, टू वन का टू होते हैं, टू माइनस वन वन होता है ना, तो थ्री की पावर वन आ गया, थ्री की पावर वन, अच्छा टू वन का टू, टू माइनस वन वन, टू की पावर वन आ गया, यानी कि टू नीचे फाइव आ गया, थ्री प्लस टू फाइव, फाइव और फाइव वन आ गया, वन के एंटीजर है, आप कंडीशन वन ट्रू होगी, कंडीशन टू में एन के अभी के पुट करना है,
थ्री की पावर टू एन माइनस वन था, थ्री की पावर टू के माइनस वन बन देगा, टू की पावर टू एन माइनस वन था, टू की पावर के माइनस वन बन देगा, एन की अभी के अभी यहाँ पे पुट करना है ओवर फाइव, और एक्सपोज करना है कि इंटीजर है, के थ्री कंडीशन थ्री, एन की अभी के प्लस वन लिखना है। ये क्वेश्चन था आपके पास, थ्री की पावर टू एन, थ्री की पावर टू लिखा, एन की अभी क्या लिखा, के प्लस वन माइनस वन प्लस टू की पावर टू, एन की जो अभी क्या आ गया, के प्लस वन माइनस वन, ये फाइव डिवाइड हो था इज इक्वल टू इंटीजर, हमने चेक करना है क्या आएगा या नहीं आएगा। ये आपने रीराइट कर लिया, अब इसको आगे सॉल्व करते हैं। टू को मल्टीप्लाई किया के साथ, टू के टू को वन से मल्टीप्लाई किया, टू के प्लस टू, टू के प्लस टू आ गया और ये माइनस वन आ गया थ्री की पावर में। इसी तरह टू की पावर में टू को के से मल्टीप्लाई किया, टू के टू को प्लस वन से मल्टीप्लाई किया प्लस टू और ये माइनस वन ओवर फाइव। अच्छा अब आपने देखना है कि जो क्वेश्चन था उसमें थ्री की पावर टू के माइनस वन और प्लस टू की पावर टू के माइनस वन था, हम इन पावर्स को ये ऐड हो रहे हैं ना, तो अरेंज करके लिख सकते हैं, टू माइनस वन लिखें या माइनस वन प्लस टू लिखें, बाद एक ये टू के माइनस वन मुझे चाहिए था ना, तो टू के है ना, माइनस वन मैंने इधर लिख दिया, टू इधर लिख दिया, प्लस टू है ना। इसी तरह टू की पावर टू के माइनस वन चाहिए था, टू के माइनस वन लिख दिया, प्लस टू था, वो साइड पे कर दिया ओवर फाइव। बस ये इसमें थोड़ा सा ट्रिक सोचनी होती है, जैसे कि बार बार बता रहा हूँ, अगर मल्टीप्लाई तो बेसिस सेम हो तो पावर ऐड होती हैं, टू के माइनस वन प्लस टू ये था ना, अब इसको अलग करके भी लिख सकते हैं, थ्री की पावर टू के माइनस वन क्योंकि मुझे क्वेश्चन में चाहिए था तो थ्री की पावर टू सेपरेट कर दी। इसी तरह टू की पावर टू के माइनस वन चाहिए था तो टू की पावर टू सेपरेट कर दी, टू की पावर टू के माइनस वन लिख के टू की पावर टू सेपरेट कर दी और फाइव। अच्छा थ्री की पावर टू के माइनस वन और इंटू थ्री का स्क्वायर, अब यहाँ पे एक ट्रिक बताने लगा हूँ, इधर सेकंड नंबर और यहाँ पे फर्स्ट नंबर को मल्टीप्लाई करना है और जो आंसर आए यानी कि थ्री का स्क्वायर और थ्री की पावर टू के माइनस वन, पहले प्लस करेंगे और फिर माइनस करेंगे अगर क्वेश्चन में दरमियान में प्लस है, अगर यहाँ माइनस होता तो पहले माइनस करते और फिर प्लस करते, ये प्लस और माइनस वाला कट के क्वेश्चन वही बनता है। ठीक है ये मैंने किया क्यों, अभी इसकी लॉजिक बताऊंगा। प्लस टू की पावर टू के माइनस वन इंटू टू का स्केयर, ताकि टू की पावर के माइनस वन आखिरी दो मेरे से कॉमन आ जाए, इसको और इसको मल्टीप्लाई इसलिए किया कि फर्स्ट दो वैल्यूज में से थ्री का स्केयर कॉमन आ जाएगा और सेकेंड दो वैल्यूज में से टू की पावर के माइनस वन कॉमन आ जाएगा ओवर फाइव। अच्छा अब यहाँ पर थ्री की पावर टू के माइनस वन बच जाएगा, थ्री की पावर टू तो आपने कॉमन ले ली थी, थ्री की पावर टू कॉमन ले ली थी तो टू की पावर टू के माइनस वन बच गया, यहाँ माइनस कॉमन लेते हैं और टू की पावर के माइनस वन कॉमन लेते हैं, थ्री का स्केयर बच गया, माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा प्लस क्योंकि माइनस आपने कॉमन लिया, टू का स्केयर बच गया क्योंकि टू की पावर के माइनस वन कॉमन लिया ओवर फाइव। एलसीएम ब्रेक करते हैं, इनके नीचे भी फाइव लिखते हैं और इसके नीचे भी फाइव लिखते हैं, माइनस सेंटर में आ गया, थ्री का स्केयर क्या होता है नाइन, फोर का फोर टू का स्केयर है, टू का स्केयर फोर माइनस सेंटर में, और ये अगर आप देखें थ्री की पावर टू के माइनस वन प्लस टू की पावर के माइनस वन ओवर फाइव इंटीजर था। ठीक है ये पूरा इंटीजर होगा, नाइन इंटू इंटीजर, नेक्स्ट में लिख रहे हैं हम नाइन माइनस फाइव क्या होता है फाइव, फाइव ओवर फाइव कट होके टू की पावर टू के माइनस वन, यहाँ पर डिवाइड का साइन तो मौजूद ही नहीं है, अगर डिवीजन होगी तो फिर हमें चेक करना पड़ेगा कि इंटीजर आएगा नहीं आएगा, डिवाइड का साइन ही मौजूद नहीं है तो इंटीजर आइए तो वैसे ही इंटीजर है, नाइन इंटू इंटीजर इंटीजर होता है क्योंकि दो इंटीजर्स को मल्टीप्लाई करें तो आंसर इंटीजर आता है, और ये आपको से इंटीजर है, इंटीजर प्लस इंटीजर इंटीजर आ गया, ये क्वेश्चन प्रूव हो गया। अब आपने पार्ट नंबर टू है, प्रूव डेट टू पावर टू एन माइनस वन इज ए मल्टीपल ऑफ थ्री फॉर ऑल पॉजिटिव इंटीजर, कहीं पे मल्टीपल कहीं पे डिविजिबल कहीं पे फैक्टर कहीं पे डिवाइड का साइन लगा के इंटीजर, मतलब एक ही है कि अगर आप टू की पावर टू एन माइनस वन को थ्री पे डिवाइड करेंगे तो आंसर इंटीजर आता है। अब आपने एन के पे वन लिखना है कंडीशन वन के अंदर, तो टू की पावर टू इंटू वन आ गया माइनस वन ओवर थ्री, टू की पावर टू वन द टू होते हैं, टू की पावर टू कितना होता है फोर माइनस वन ओवर थ्री, फोर माइनस वन कितना होता है थ्री, थ्री ओवर थ्री वन, वन इंटीजर आ गया। अब आपने क्या करना है, एन के अब के लिखना है, लेट इट बी ट्रू फॉर एन इज इक्वल टू के, और के आपका क्या इंटीजर है। अब आपने टू की पावर टू एन था तो टू की पावर टू के लिख दिया माइनस वन ओवर थ्री, और ये सपोज किया कि इंटीजर है कंडीशन थ्री, अब हमने चेक करनी है एन के अब के प्लस वन लिखना है, तो ये क्वेश्चन था टू की पावर टू एन माइनस वन ओवर थ्री था। ठीक है एन के अभी आपने के प्लस वन लिखा, टू की पावर टू एन के अभी के प्लस वन माइनस वन ओवर थ्री, और ये चेक करेंगे इंटीजर आएगा या नहीं आएगा। ये टू को मल्टीप्लाई किया के साथ तो टू के टू को प्लस वन से मल्टीप्लाई किया प्लस टू माइनस वन ओवर थ्री, टू की पावर था ये। अब आप क्या करेंगे, उसी तरह आप टू की पावर टू के और टू की पावर टू ब्रेक करके लिखेंगे माइनस वन ओवर थ्री। अच्छा अब मैंने आपको क्या कहा था
के टू का स्क्वायर हमने कॉमन लेना है, तो टू का स्क्वायर माइनस भी करेंगे प्लस भी करेंगे, माइनस वन एज इट इज आ गया टू की पावर टू के, ये माइनस टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर कट जाएगा, क्वेश्चन वही बनता है ओवर थ्री। अच्छा टू की पावर टू हमने कॉमन लेना था, इसलिए हमने माइनस और ये प्लस किया था, टू की पावर टू कॉमन आ गया, टू की पावर टू के बच जाएगा, टू का स्क्वायर कॉमन लिया तो वन बच जाएगा माइनस का साइन, और टू का स्क्वायर फोर होता है माइनस वन, ये थ्री पहली दो वैल्यूज के नीचे भी और दूसरी वैल्यू दो के नीचे भी डिवाइड कर, इसको एलसीएम ब्रेक कहते हैं। ये आपके पास इंटीजर था, टू की पावर टू के माइनस वन ओवर थ्री इंटीजर था, और टू का स्क्वायर फोर होता है, फोर भी इंटीजर, इंटीजर को इंटीजर से मल्टीप्लाई करें आंसर इंटीजर आता है, फोर माइनस वन क्या होता है थ्री, थ्री ओवर थ्री वन होता है, वन क्या इंटीजर, इंटीजर प्लस वन वन इंटीजर, ये इंटीजर प्लस इंटीजर इंटीजर होता है। तो अब आपका ये क्वेश्चन भी प्रूव हो गया, कंडीशन थ्री प्रूव हो गई थी। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, यहाँ पे कह रहा है जी फैक्टर शो डैट ए प्लस बी इज ए फैक्टर ऑफ ए पावर एन माइनस वन माइनस बी पावर एन फॉर ऑल इवन पॉजिटिव इंटीजर्स। अब यहाँ पे उसने एन इवन का है, एन क्या वन पुट कर दें, ये फैक्टर का मतलब भी क्या होता है, ए पावर एन माइनस वन ए पावर एन माइनस बी पावर एन को डिवाइड करें ए प्लस बी पे, तो आंसर इंटीजर आना चाहिए। अब आप वन पुट नहीं कर सकते क्योंकि वन इवन नहीं है, इवन उसने कहा तो इवन नंबर टू है, पहला इवन नंबर टू एन के अब टू पुट करेंगे, ए की पावर एन है ए की पावर टू आ गई माइनस बी की पावर एन है बी की पावर टू आ गई ओवर ए प्लस बी, ए स्केयर माइनस बी स्केयर का फॉर्मूला क्या होता है ए प्लस बी ए माइनस बी, नीचे ए प्लस बी आ गया ए प्लस बी ऊपर नीचे कट गए माइनस बी, डिवाइड का साइन मौजूद ही नहीं है तो इंटीजर ही आना आंसर। अब आप कंडीशन वन प्रूव होगी, कंडीशन टू एन की अब के पुट करना है और सपोज करना है कि लेट इट बी ट्रू फॉर एन इज इक्वल टू के, ए की पावर एन द ए की पावर के लिख दी माइनस बी की पावर एन द बी की पावर के लिख दी ओवर ए प्लस बी, और ये सपोज करना होता है इंटीजर। अब केस थ्री में एन के अभी के प्लस वन पुट करना है और ये प्रूव करना पड़ेगा कि ये इंटीजर आएगा या नहीं आएगा। अब इवन उसने कहा तो इवन नंबर आपका के है, अब अगर के प्लस वन करेंगे तो इवन के इवन है, इवन में अगर वन ऐड करेंगे तो वो ऑड बनेगा, तो हमें ऑड नंबर तो पुट ही नहीं करना, तो हमें इवन पुट करना। अभी क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट था तो हमें इवन नंबर यहाँ पे पुट करना है, तो के प्लस वन जो होगा ऑड होगा, के प्लस टू का हो गया इवन, अब एन के अब के प्लस वन सब क्वेश्चन में पुट किया था, अब इवन उसने लिखा था, अब हमें एन की अब के प्लस टू पुट करना पड़ेगा क्योंकि हम ऑड नंबर पुट नहीं कर सकते, एन की अब के प्लस टू अब हमने लिखना है, ए की पावर के प्लस टू माइनस बी की पावर के प्लस टू डिवाइड बाई ए प्लस बी, हमने चेक करना है इंटीजर या नहीं है, तो हमने ब्रेक करना है ए की पावर के माइनस ए की पावर टू, इसी तरह बी की पावर को भी ब्रेक करेंगे, बी की पावर टू और बी की पावर के और बी की पावर टू, सेंटर माइनस आ गया। अब ए डिवाइड बाई ए प्लस बी, जैसे मैंने ट्रिक बताई थी कि ए की पावर टू और बी की पावर के को मल्टीप्लाई करेंगे, दरमियान में माइनस है तो पहले माइनस और फिर प्लस लिखेंगे, ए स्केयर इंटू बी की पावर के माइनस बी किया प्लस बी किया आपस में कट हो गया, क्वेश्चन वही बनता है, माइनस बी की पावर के और बी का स्केयर हमने इसलिए किया है कि पहली दो वैल्यूज में से ए स्केयर कॉमन आ रहा है और दूसरी वैल्यू में से बी पावर के कॉमन आ रहा है, ताकि कॉमन आ जाए और हम एक तो क्वेश्चन ये बना लें ठीक है और उससे आंसर इंटीजर बन जाएगा, दूसरा भी आंसर इंटीजर बनेगा, इंटीजर प्लस इंटीजर आंसर इंटीजर आ जाए, ताकि तो पहली दो वैल्यूज में से ए स्केयर कॉमन आ रहा है, ए स्केयर कॉमन लिया तो यहाँ से ए की पावर के बच गया, यहाँ से ए स्केयर कॉमन लिया तो बी की पावर के बच गया माइनस का साइन बीच में, यहाँ पे बी की पावर के कॉमन लिया तो ए स्केयर बच गया और माइनस बी का स्केयर बच गया ओवर ए प्लस बी। एलसीएम ब्रेक करते हैं, यानी कि दोनों के नीचे ए की पावर के माइनस बी की पावर के नीचे ए प्लस बी लिखेंगे इंटू ए स्केयर तो आना ही है, बी की पावर के इंटू ए स्केयर माइनस बी स्केयर के नीचे भी ए प्लस बी लिखेंगे, ए प्लस बी कट गए, बी की पावर के और ए माइनस बी यहाँ पे डिवाइड का साइन मौजूद ही नहीं है तो इंटीजर है, और ए की पावर के माइनस बी की पावर के ओवर ए प्लस बी क्या था इंटीजर था, इंटीजर ये आपके पास आ गया इंटू ए स्केयर इंटू इंटीजर, और बी की पावर के यहाँ पे मैंने बताया था यहाँ पे तो डिवाइड का साइन है ही नहीं तो इंटीजर ही होगा, ए स्केयर इंटीजर इंटीजर को क्यों इंटीजर है कि यहाँ पे डिवाइड का साइन इधर भी मौजूद नहीं है, इंटीजर आएगा आंसर इंटीजर प्लस आंसर इंटीजर आ गया। तो ये एक्सरसाइज कंप्लीट होगी, वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें और दूसरों के साथ शेयर भी कर दें। जज़ाकअल्लाह।